نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قران مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں يا ايها الناس قد جاءتكم موعظه من ربكم وشفاء لما في الصدور وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. اے لوگو، بے شک تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے عظیم نصیحت اور اس کے لیے سراسر شفا جو سینوں میں ہے، یعنی دل کے اندر جو گھٹن اور تنگی اور بیماری ہے، اور ایمان والوں کے لیے سراسر ہدایت اور رحمت آئی ہے، یعنی یہ قرآن شفا بھی ہے، نصیحت بھی ہے، ہدایت بھی ہے، رحمت بھی ہے جو اس پر ایمان لائے. کہہ دیجئے کہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت ہی سے ہے، سو اسی کے ساتھ پھر لازم ہے کہ وہ خوش ہوں، یعنی اس نعمت کے ملنے پر سب کو خوش ہو جانا چاہیے. یہ اس سے بہتر ہے جو وہ جمع کر رہے ہیں، یعنی باقی لوگ قرآن کے علاوہ جو کچھ سمیٹ رہے ہیں، ان سب چیزوں سے، ان سب نعمتوں سے بہتر یہ قرآن کی نعمت ہے کہ جس کو آپ سمیٹ رہے ہیں. اس پر اطمینان سے، خوشی سے اپنا وقت لگانا چاہیے کہ ہم نفع کا سودا کر رہے ہیں. لیکن یہ کتاب کس لیے آئی ہے؟ کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. جو کتاب ہم نے آپ کی طرف نازل کی ہے بڑی برکت والی ہے، تاکہ لوگ اس کی آیات میں غور و فکر کریں اور اہل عقل اس سے سبق حاصل کریں. تو ہمیں اللہ کی کتاب میں غور و فکر کرنا ہے اور اس سے لیسن اخذ کرنے ہیں، عملی نکتے نکالنے ہیں، تاکہ ہمارا عمل، اخلاق، رویہ، معاملہ تبدیل ہو. ابن رجب کہتے ہیں، نفلی اعمال میں سے عظیم عمل جس کے ذریعے انسان اللہ کا تقرب حاصل کر سکتا ہے، وہ قرآن کی کثرت سے تلاوت کرنا ہے اور اس کو غور و فکر، تدبر اور خوب سمجھ کر سننا ہے. خباب بن ارت نے کسی آدمی سے کہا، جتنی تمہاری استطاعت ہے اللہ کا قرب حاصل کرو، اور خوب جان لو کہ تم ہرگز کسی بھی چیز کے ساتھ اس کا قرب حاصل نہیں کر سکتے جو اس کو اس کے کلام سے بڑھ کر محبوب ہو. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کا قرب قرآن مجید سے ہی حاصل کیا جا سکتا ہے. تو اس لیے ہمیں شوق سے اور محبت سے اس کلام کو پڑھنا چاہیے. تو آئیے شروع کرتے ہیں چوتھا پارا. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان، نہایت رحم فرمانے والا ہے. تم نیکی کو ہرگز نہیں پا سکتے یہاں تک کہ تم اس میں سے خرچ کرو جسے تم پسند کرتے ہو، اور جو چیز بھی تم خرچ کرو گے یقیناً اللہ اسے خوب جاننے والا ہے. ہر شخص اپنے آپ کو نیک سمجھتا ہے اور چھوٹے موٹے نیکی کے کام سمجھ کر مطمئن ہو جاتا ہے، لیکن حقیقی نیکی اور تقویٰ اس کے حصے میں آتی ہے جو اللہ کے راستے میں اپنی محبوب ترین چیزوں میں سے خرچ کرتا ہے. یہاں بر کا لفظ استعمال ہوا ہے جس میں وسعت کا معنی پایا جاتا ہے. تو اس میں خیر کثیر کا معنی، یعنی تم خیر کثیر نہیں پا سکتے جب تک محبوب چیز خرچ نہ کرو. اسی طرح بر کا معنی جنت بھی کیا گیا ہے، کہ تم جنت تک پہنچ نہیں سکتے جب تک کہ اس میں سے خرچ نہ کرو جو تمہیں محبوب ہو، اور تم اس وقت تک کامل متقی نہیں بن سکتے جب تک کہ محبوب چیزوں میں سے خرچ نہ کرو. محبوب چیزیں کیا ہیں؟ انسان مال کی محبت میں تو بری طرح مبتلا ہے ہی. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. یہ مال کی شدید محبت ہم سب کے اندر ہے کسی نہ کسی درجے میں، اور اسی محبت کے باوجود جب انسان خرچ کرتا ہے اللہ کی محبت میں، تو اللہ سبحانہ وتعالی اس سے محبت کرتا ہے اور اس کو اعلیٰ درجات عطا کرتا ہے. اسی طرح اولاد انسان کی محبوب ترین چیزوں میں سے ہوتی ہے، تو اولاد کو بھی اللہ سبحانہ وتعالی کا اطاعت گزار بنانا اور اللہ کے دین کے کام کے لیے موٹیویٹ کرنا اور اپنی خدمت، جیسے پیچھے ہم نے حضرت مریم کی والدہ کی منت کے بارے میں پڑھا کہ انہوں نے اپنی محبوب چیز یعنی اپنی اولاد کو اللہ کے دین کے لیے آزاد کیا اور اس کی منت مانی، اس کی نظر مانی. تو اسی طرح اپنے بچوں سے اپنی ذاتی خدمت لینے کی بجائے
या उसमें से वक्त निकाल कर अल्लाह के दीन की खिदमत के लिए उनको वक्फ करना भी इसी में शामिल हो जाता है। इसी तरह अपना आराम, अपनी नींद, हम सबको नींद भी बहुत प्यारी होती है और बहुत से लोग जब तक सोए ना और अगर नींद में कुछ कमी हो जाए तो बार बार उसका जिक्र करते हैं। तो अपनी नींद में से कुछ कुर्बान करके अल्लाह की खातिर खड़े होकर क्याम करना, अपने औकात, अपनी मशगूलियात, अपने दिल पसंद मशगूलों में से वक्त निकाल कर संजीदा काम, दीन की तालीम सीखना या सिखाना, और इसी तरह बाकी भी जो चीजें हमें अपने लिए पसंद होती हैं उन्हें दूसरों के लिए पसंद करना, ये तमाम चीजें इसमें आ जाती हैं। इससे पता चलता है कि हमारा दीन हमें आला दर्जे की अखलाकियात सिखाता है कि तुम नेकी को हरगिज नहीं पा सकते, तुम नेक नहीं कहला सकते, तुम नेकी के आला दर्जे तक नहीं पहुंच सकते, यहाँ तक के उसमें से खर्च करो जिसे तुम पसंद करते हो, और जो चीज भी तुम खर्च करोगे, चाहे माल हो, औलाद हो, वक्त हो, अपनी पसंद की कोई चॉइस की चीज हो, यकीनन अल्लाह उसे खूब जानने वाला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम में से कोई बंदा उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक अपने भाई के लिए खैर में से वही पसंद न करे जो वो अपने लिए पसंद करता है। सहाबा कराम ने जब इस आयत को सुना तो कुछ न कुछ अल्लाह सुभान व तआला के रास्ते में ऐसा दिया जो उन्हें खुद बहुत ज्यादा महबूब था। मिसाल के तौर पर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के बारे में आता है कि एक मरतबा उन्होंने अपने गुलाम को कहा कि जाओ कुछ कपड़े खरीद कर लाओ। उसको पैसे दिए, 3 दिरहम या 3 दीनार दिए, 3 दिरहम दिए, तो वो दो जोड़े लेकर आया, 1 2 दिरहम का था और 1 1 दिरहम का था। जब वो वापस लाया तो उन्होंने अपने हाथ से दोनों को छू कर देखा, उनमें से जो 2 दिरहम का था उसकी क्वालिटी ज्यादा अच्छी थी, तो वो उसको दिया कि जाओ तुम एक नौजवान लड़के हो, तुम पर ये ज्यादा सूट करेगा और मेरे लिए ये 1 दिरहम वाला ही काफी है। तो सुभान अल्लाह, 2 चीजों में से जो चीज अच्छी थी, जो महबूब थी, जो अपने दिल को पसंद थी, जो अपनी चाहत थी, वो अपने गुलाम पर खर्च कर दी, उसको दे दिया। इसी तरह अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह अन्हु के बारे में हम सब जानते हैं और बारहा ये वाकया पढ़ और सुन चुके हैं कि अनस रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ फरमा थे कि अबू तलहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आपसे पूछा कि आपकी क्या राय है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला ने ये आयत नाजिल फरमाई है, लन तनालुल बिर्र हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून, और मुझे अपने सारे माल में से मेरी बैरोहा की जमीन सबसे ज्यादा महबूब है और मैं इसके जरिए अल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला का कुर्ब हासिल करना चाहता हूँ। बैरोहा का बाग बेहतरीन खजूरों पर मुश्तमिल था और उसमें कुआं भी था जिसका पानी बहुत मीठा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बाग में कभी कभार तशरीफ ले जाया करते थे और इसका मीठा पानी पिया करते थे। तो वो महबूब तरीन बाग के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मशवरा करते हैं कि मैं इसको अल्लाह के रास्ते में देना चाहता हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वाह वाह, बैरोहा तो बड़ा नफा बख्श माल है, तुम इसे अपने अकरबा में तकसीम कर दो। तो उन्होंने उसको रिश्तेदारों को दे दिया, अपने चचाजाद और दीगर लोगों को, जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए खर्च किया उसको। तो आप देखिए कि जब इंसान अपनी महबूब चीज को खर्च करता है तो वो तकलीफ दे जरूर होता है, लेकिन इस तकलीफ से इंसान को जो फिर खुशी हासिल होती, जो इत्मीनान हासिल होता है, यानी वक्ती तौर पर तकलीफ होती है लेकिन बाद में उसका अंजाम अच्छा होता है। इसके बरक्स इंसान जब अपने लिए पसंदीदा तरीन चीज का इंतखाब करता है तो वक्ती तौर पर हो सकता है कि उसको खुशी हो लेकिन बाद में उसको रिग्रेट्स भी होते हैं कि अगर मैं ये अल्लाह के पास जमा करवा देता तो ज्यादा बेहतर था, क्योंकि अल्लाह सुभानु ताला के हाँ इसकी कीमत मुझे ज्यादा मिलती है। इसी तरह हजरत उस्मान के बारे में आता है कि जब उनका तिजारती काफिला मदीना में आया तो जो ताजर हजरात थे वो फौरन आ गए कि हम इनसे खरीद कर आगे परचून में देते हैं। तो उन्होंने कहा, कितनी कीमत लगाओगे? जो भी बताई नहीं, इससे मुझे ज्यादा मिलती है। फिर मजीद वो देने को तैयार हुए, मुझे इससे भी ज्यादा मिलता है, इससे भी ज्यादा मिलता है। तो बहरहाल उन्होंने वो सारा गल्ला मुसलमानों में तकसीम कर दिया कि अल्लाह को मैंने दिया ये, क्योंकि अल्लाह सुभान व तआला तो एक दाने के बदले 700 देता है, तो कोई ताजर दुनिया का इतना प्रॉफिट दे ही नहीं सकता था। तो सहाबा कराम की जिंदगी में आता है हजरत जाबिर के बारे में, हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के बारे में, हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के बारे में कि उनका बेहतरीन, उनको पसंदीदा तरीन माल उनका फदक का वो हिस्सा था, जो खैबर का वो हिस्सा था जिस पे बेहतरीन फल आता था। तो उन्होंने
वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए कि मैं इसको अल्लाह के रास्ते में देना चाहता हूँ। तो आपने फरमाया बाग रख लो और उसका फल दे दिया करो, यानी फल बार बार देते रहोगे और उसका अजर मिलता रहेगा। इसी तरह हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने, उनकी एक लौंडी थी जो उन्हें बहुत ही महबूब थी, वो आजाद कर दी। तो सहाबा जब ऐसी आयात सुनते थे तो उस पर अमल भी किया करते थे। और यहाँ अल्लाह सुबहानु ताला की बंदों पर रहमत है कि ये नहीं कहा कि जो तुम्हें पसंद है सारा ही दे दो, बस इतना मुतालबा किया मिम्मा तुहिब्बून, उसमें से यानी कुछ दे दो, थोड़ा सा भी दे दो या कुछ ना कुछ दो। और फिर जो भी दोगे अल्लाह को मालूम है, अल्लाह ताला उसका हिसाब रखेगा और अल्लाह ताला उसका बदला देगा। और जो बदला अल्लाह दे सकता है वो कोई भी नहीं दे सकता, इसलिए ये नफे का ही सौदा है। आमतौर पर जब हम खर्च करते हैं तो ज्यादा जरूरत या जो हमें चाहिए नहीं होता, इसका ये मतलब नहीं कि वो नहीं दे सकते। कुरान मजीद में एक दूसरी जगह उसके देने का भी हुक्म आता है कि जो तुम्हारी जरूरत से ज्यादा हो उसको दे दो। वो एक दर्जा है देने का, लेकिन महबूब तरीन चीज अल्लाह के रास्ते में खर्च करना बुलंद तरीन दर्जा है। तो अखलाक के भी दर्जात होते हैं और इनमें बुलंद तरीन दर्जा अपनी पसंद को दूसरे की पसंद के ताबे कर देना और सबसे बढ़कर अल्लाह रब्बुल इज्जत की पसंद के ताबे करना। कुल्लु तामि काना हिल्लल बनी इसराइल इल्ला मा हर्रम इल्ला मा हर्रम इसराइल अला नफ्सिही मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़ल अत-तौरात قل فأتوا بالتوراة فتلوها إن كنتم صادقين। बनी इसराइल के लिए हर खाना हलाल था सिवाय उसके जो इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम ने तौरात नाजिल किए जाने से पहले अपने नफ्स पर हराम किया था। कह दीजिए तौरात ले आओ फिर उसे पढ़कर देखो अगर तुम अपनी बात में सच्चे हो। यहाँ यहूद के एक एतराज का जवाब दिया जा रहा है जिसमें उनका कहना यह था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सी ऐसी चीजों को हराम कर दिया जो दीन इब्राहिमी में हलाल थी। तो उन्हें बताया जा रहा है कि ऐसी कोई भी चीज नहीं। हाँ ये तो हजरत याकूब तो बाद में आए हैं, उन्होंने कुछ चीजें अपनी पसंद या अपनी बीमारी की वजह से अपने ऊपर हराम करार दी थी, लेकिन अल्लाह सुबहान तआला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन चीजों के हलाल करने का हुक्म दिया वो असलन दीन इब्राहिमी में भी हलाल ही थी। तो जो कोई इस दलील के मिल जाने के बाद अल्लाह पर झूठ गड़े तो यही लोग दरअसल जालिम हैं। तो याद रखिए कुरान से सुन्नत से जब किसी चीज की दलील मिल जाए तो उसके बाद उसका इनकार करना अपने आप पर जुल्म करना होता है। कह दीजिए अल्लाह ने सच कहा बस तुम मिल्लत इब्राहिम की पैरवी करो जो यकसू था और वो मुशरिकीन में से न था। बेशक पहला घर जो लोगों के लिए मुकर्रर किया गया वो वही है जो मक्का में है, तमाम जहान वालों के लिए बरकत और हिदायत वाला है। यहाँ एक और एतराज का जवाब दिया जा रहा है। अहले किताब का ये कहना था कि बैतुल मकदस सबसे अफजल किबला है और उसकी तरफ पहले तुम रुख करके नमाज पढ़ते थे, फिर तुमने उसको क्यों छोड़ दिया? तो बताया ये जा रहा है कि पहला किबला बैतुल मकदस नहीं, वो बैतुल्लाह शरीफ है। तो अल्लाह सुबहानु ताला ने सबसे पहले जो घर मुकर्रर किया लोगों की इबादत के लिए वो वही है जो मक्का में है, तमाम जहान वालों के लिए बरकत और हिदायत वाला है। वो खित्ता बाबरकत है, वो घर बाबरकत है। और बरकत का मतलब होता है किसी चीज में इजाफा होना। तो आप एक नमाज यहाँ पढ़ते हैं तो उसका अजर 10 नमाजों के बराबर है, लेकिन वही नमाज आप मक्का में पढ़ते हैं हरम की हदूद के अंदर पढ़ते हैं तो एक नमाज का सवाब 1,00,000 के बराबर हो जाता है। तो कितनी बरकत हुई एक नेक अमल की, कितनी बरकत हुई। इसी तरह जो सदका आप वहां करते हैं, जो कुरान आप पढ़ते हैं, जो तवाफ आप करते हैं, जो उमरा करते हैं, जो हज करते हैं, इन सारी इबादात का अजर और सवाब कई गुना ज्यादा बढ़ जाता है। और इसके अलावा भी रिस्क की फरावानी, खाने पीने की, आपस की मोहब्बतों की और सबके साथ मिल के जो इज्तिमाई इबादत होती है उससे जो दिलों पर एक असरात आते हैं और अल्लाह सुबहानु ताला की मोहब्बत में इजाफा होता है वो दुनिया के किसी दूसरे खित्ते में नहीं होता। इसलिए उसकी बरकतें यहाँ बताई गई। और यहाँ खासतौर पर यह बताया गया कि सबसे पहली मस्जिद जमीन पर यही बनाई गई। और फिर ये कि उमरा और हज करना जो है वो फकर और गुनाहों को दूर करने वाली चीज है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पै दर पै हज और उमरे किया करो क्योंकि ये दोनों फकर यानी मोहताजी, गुर्बत और गुनाहों को इस तरह खत्म कर देते हैं जैसे भट्टी लोहे, सोने और चांदी के मैल को खत्म कर देती है। यानी मशक्कत तो होती है, इंसान को खर्च भी करना पड़ता है, सफर भी करना पड़ता है,
इंतजार की लंबी घड़ियां बर्दाश्त करनी पड़ती हैं एयरपोर्ट्स पे। पहले जमाने का सफर घोड़ों खच्चरों पर था मशक्कत वाला, तो आज भी मशक्कतें कुछ कम नहीं है। लेकिन और फिर वहां पहुंच कर भी इंसान को बाज़ुकात वॉशरूम के लिए बहुत इंतजार करना पड़ता है, कई और मुश्किलें होती, लेकिन वहां की इबादत वर्थ है उन सारी मुश्किलात के मुकाबले में। इसलिए इंसान को अपने दिल में नीयत और ख्वाहिश और इरादा जरूर रखना चाहिए कि अगर किसी वजह से इंसान नहीं भी जा सकता, नहीं भी पहुंच सकता, तो नीयत और इरादे का और शौक का जो अजर है उससे महरूम न रहे इंसान। فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا, उसमें वाज़ह निशानियां हैं। मकाम इब्राहिम है जिस पे खड़े होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा तामीर किया था, आपके कदमों के निशान भी उस पर है, और जो कोई उसमें दाखिल हुआ अमन वाला हो गया। सबसे बड़ी चीज वहां जाकर सुकून, इत्मीनान कल्ब और राहत नसीब होती है, जो अल्लाह के घर को देख देख कर आंखें ठंडी होती रहती हैं, और तवाफ कर कर के इंसान के अंदर अल्लाह से कुर्ब का एहसास बढ़ता चला जाता है। और अल्लाह ही के लिए उन लोगों पर बैतुल्लाह का हज फर्ज है जो उसकी तरफ जाने की इस्तेतात रखते हों, यानी हज साहिब इस्तेतात पे फर्ज है, और जो कोई इसका इनकार करे तो यकीनन अल्लाह तमाम जहान वालों से बहुत बेनियाज है। قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون, कह दीजिए अहले किताब तुम अल्लाह की आयात का क्यों इनकार करते हो, हालांकि जो तुम अमल करते हो अल्लाह उस पर खूब गवाह है, यानी अल्लाह सुभानहु ताला तुम्हारे अमाल को देख रहा है। लिहाजा अल्लाह के अहकामात, अल्लाह सुभानहु ताला की आयात का इनकार मत करो। قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله, कह दीजिए अहले किताब तुम अल्लाह के रास्ते से उस शख्स को क्यों रोकते हो जो ईमान ले आया, और तुम उसमें टेढ़ापन तलाश करते हो हालांकि तुम गवाह हो, और अल्लाह उससे हरगिज गाफिल नहीं जो अमल तुम करते हो। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अगर तुम अहले किताब के एक ग्रोह की इताअत करोगे तो वो तुम्हें मुर्तद बना देंगे, तुम्हारे ईमान लाने के बाद काफिर बना देंगे, और तुम कैसे कुफर कर सकते हो हालांकि तुम पर अल्लाह की आयात पढ़ी जाती हैं, और तुम में उसका रसूल भी मौजूद है, और जो कोई अल्लाह के दीन को मजबूत थाम लेगा तो यकीनन वो सीधी राह की तरफ हिदायत दे दिया गया। तो इसमें आप देखिए कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि मदीना में थे, और मदीना में मुनाफिकीन भी थे, अहले किताब भी थे, और उन लोगों की मुसलमानों के साथ एक जिद थी, दुश्मनी थी, हठधर्मी थी, लिहाजा उनकी चाहत यह थी कि मुसलमान अपने दीन को छोड़ दें, लेकिन अल्लाह के रसूल मौजूद थे, उनकी उनकी प्रेजेंस और उनकी दी हुई तालीम, और फिर खास तौर पर कुरान की आयात, ये ऐसी चीज थी जो मुसलमानों की इस्तेकामत का बायस थी। आज भी अगर हम खुद और अपनी औलाद को दीन पर इस्तेकामत देना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है कि कुरान के साथ हमेशा का सफर जारी रखें, कुरान मजीद के साथ इस्तेकामत के साथ इसकी तिलावत भी करते रहे और इस पर अमल भी करते रहे, इसमें गौर व फिक्र भी करते रहे, तो इसके जरिए इंशाअल्लाह अल्लाह सुभानहु ताला हक पर हिदायत पर कायम रहेगा। कोई भी शख्स दीन इस्लाम से सिर्फ उस वक्त दूर जाता है जब वो दीन इस्लाम की समझ नहीं रखता, जब वो अल्लाह ताला की आयात की हिकमतों को और मसलहतों को समझता नहीं। फिर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तकुल्लाह हक तुकातिही वला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो अल्लाह से डरो जैसा उससे डरने का हक है, और तुम्हें हरगिज मौत ना आए मगर इस हाल में कि तुम मुसलमान हो, इस्लाम की हालत में दुनिया से रुखसत होना, और इसी की दुआ करनी चाहिए, और ये कसरत से पढ़ना चाहिए कि अल्लाह मरते वक्त कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह नसीब करना, क्योंकि खुशखबरी है उस शख्स के लिए कि जिसका आखिरी कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह होगा वो जन्नत में दाखिल होगा, उसको बख्श दिया जाएगा, और ये सआदत उसी को नसीब होती है जो दुनिया में ला इलाहा इल्लल्लाह पर पूरा यकीन रखता हो और उसका विर्द भी करता रहे। तो यहाँ ईमान वालों से एक ईमान वालों को एक हुक्म दिया जा रहा है, और वो क्या कि अल्लाह से डरो जैसा कि डरने का हक है। इसका मतलब क्या है डरने का हक है? इसका यह मतलब नहीं कि खौफ ज्यादा होके सब काम काज छोड़ के डिप्रेशन में मुबतला होके
और दुनिया से किनारा कश होकर बैठ जाओ और कहो कि मुझे तो बस अल्लाह से डर लगता है इसलिए मैं तो किसी से मिलती ही नहीं, मुझे अल्लाह से डर लगता है इसलिए मैंने जॉब छोड़ दी है, मुझे अल्लाह से डर लगता है इसलिए मैं शादी नहीं करूंगी, मुझे अल्लाह से डर लगता है इसलिए मैं बच्चे पैदा नहीं करूँ, ये डर नहीं है। तर्क दुनिया अल्लाह का डर नहीं है। दुनिया में रहते हुए अल्लाह के हुक्म के मुताबिक दुनिया के काम काज करना, ये अल्लाह का डर है। तो इसीलिए इब्न मसूद और हसन बसरी और इकरमा और कतादा और मुकातिल कहते हैं कि हक्का तुकाते ही का मतलब यह है कि उसकी इताअत की जाए और उसकी नाफरमानी ना की जाए, और उसका शुक्र बजा लाया जाए और उसकी नाशुक्री ना की जाए, उसका जिक्र किया जाए और उसको भुलाया ना जाए। ये है हक्का तुकाते ही कि जहां कहीं भी हो उसको याद रखो, यानी हर जगह अल्लाह का तकवा हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंता, तुम जहां कहीं भी हो अल्लाह से डरते रहो। वअतसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू वज़्कुरू निअमतल्लाह अलैकुम इज़ कुंतुम आदाअन फअल्लफ बैन कुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनिअमतिही इख्वाना, और तुम सब के सब अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो। तुम सब के सब अल्लाह की रस्सी को, क्या है ये अल्लाह की रस्सी? हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की किताब ही अल्लाह की वो रस्सी है जो आसमान से जमीन तक लटकी हुई है, यानी इसको थाम लो, कुरान को मजबूती से पकड़ लो, जिंदगी इसके साथ गुजारो। अगर इसको पकड़े रखोगे तो अल्लाह सुब्हान व तआला से ताल्लुक मजबूत रहेगा, और जब अल्लाह से ताल्लुक मजबूत रहेगा तो फिर भटकोगे नहीं, सीधे रास्ते पर ही चलते रहोगे। और यहाँ पर सिर्फ यह नहीं कहा गया कि अल्लाह की रस्सी पकड़ लो, ये कहा गया जमीअन, सब मिलके थामो, इकट्ठे होकर। अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक अल्लाह तुमसे तीन बातों से राजी होता है और तीन बातों से नाराज होता है। नंबर एक, वो तुम्हारे लिए पसंद करता है कि उसकी इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ। नंबर दो, और तुम सब अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़े रखो। ये अल्लाह का हुक्म है, कुरान में भी और हदीस में भी उसकी वजाहत आ गई। और नंबर तीन, जिन हुक्मरानों को अल्लाह ने तुम्हारी जिम्मेदारी सौंपी है उनकी खैरख्वाही करो। और तीन नापसंदीदा बातें कौन सी है? और वो तुम्हारे लिए कीलो काल को बातें इधर की उधर की, ही सेड शी सेड, फुला ये कहता है फुला ये कहता है, और बेकार की बातें जिनका कोई मतलब मकसद ना हो, जिससे किसी के इल्म में कोई इजाफा ना होता हो, ना किसी के अमल में कोई कुव्वत आती हो, सिर्फ किससे कहानियां बेकार के और बाजों का तो गीबत में ढल जाती हैं, लोगों की बुराइयां और उनके ऐब चीनी करना, तो इस चीज को नापसंद किया गया। और नंबर दो, कसरत सवाल को, यानी किसी ने एक मसला बताया उस पर एक और सवाल कर दिया, उस पर एक और कर दिया, जैसे बनी इसराइल ने बहुत सवाल किए थे। और नंबर तीन, माल जाया करने को अल्लाह ताला नापसंद करता है। जरूरत की जगह पर तो माल खर्च करना चाहिए लेकिन इसराफ नहीं करना चाहिए। और इसी तरह चाहे खाने का मामला हो या दीगर नफामंद चीजें हो, उनको बेकार में फेंकते नहीं चले जाना चाहिए, उनसे या खुद फायदा उठाना चाहिए या किसी दूसरे को उठाने देना चाहिए। तो माल जाया करना नापसंदीदा है। और फिर यहाँ खासतौर पर जिस चीज का हुक्म दिया जा रहा है वो ये कि आपस में जुड़े रहो, दिलों का इत्तेहाद हो। फरमाया बेशक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए इमारत की तरह होता है, उसका एक हिस्सा दूसरे हिस्से को कुव्वत पहुंचाता है। और आपने अपने हाथ की उंगलियों को दूसरे हाथ की उंगलियों में दाखिल करके दिखाया, यानी जिस तरह उंगलियां उंगलियों में चली जाती हैं तो मजबूत ग्रिप आ जाती है, इसी तरह जब मोमिन मोमिन के साथ जुड़ता है तो दीवार की तरह जिसकी एक ब्रिक दूसरे के साथ लगी हुई होती है, उससे बड़ी बड़ी इमारतें खड़ी हो जाती हैं और बड़ी बड़ी यानी कि बहुत बड़े बड़े काम उससे लिए जा सकते हैं। लेकिन अगर वही ईंटें बिखरी हुई हो तो वो ईंटों का ढेर बेकार होता है, कूड़ा कबाड़ होता है। तो अगर मुसलमान आपस में ऑर्गेनाइज भी, क्योंकि ईंटें बाहम नहीं जुड़ के दीवार बनती जब तक ऑर्गेनाइज ना हो, जब तक डिसिप्लिन ना हो, और इसी तरह जब तक एक दूसरे के साथ जुड़े हुए ना हो, और ये जुड़ना सिर्फ जाहिरी ना हो बल्कि दिलों का जुड़ना भी हो। तो यहाँ पर फरमाया और अल्लाह की रस्सी को सब मिलकर मजबूती से थाम लो और फिरका फिरका मत बनो, क्योंकि जब छोटी मोटी बात पर इख्तलाफ होता है तो लोगों में पार्टीबाजी शुरू हो जाती और फिर वो मुखालफत में तब्दील हो जाता है, और वो सिलसिला ना रोके तो फिर एक दूसरे के साथ जंगो जदल और कताल भी शुरू हो जाते हैं।
और अपने ऊपर अल्लाह की नेमत को याद करो। जब तुम आपस में दुश्मन थे यानी इस्लाम के आने से पहले, तो उसने तुम्हारे दिलों में मोहब्बत डाल दी, ये मोहब्बत इस्लाम की वजह से थी, तो तुम उसकी नेमत से भाई भाई बन गए, यानी तुम्हें खूनी रिश्तों से ज्यादा महबूब हो गए वो लोग जो दीन के रिश्ते में तुमसे बंधे, और तुम आग के गढ़े के किनारे पर थे यानी इस दीन से पहले, तो उसने तुम्हें इससे बचा लिया। इसी तरह अल्लाह तुम्हारे लिए अपनी आयात को खोल कर बयान करता है ताकि तुम हिदायत पा जाओ। फिर एक और हुक्म, वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर, और तुम में जरूर एक ऐसा ग्रोह होना चाहिए जो लोगों को खैर की तरफ बुलाए, हिदायत की तरफ बुलाए, नेकी के कामों की तरफ बुलाए। यानी एक ग्रोह का तो काम ही ये हो, एक मुसलमानों के अंदर एक जमात तो ऐसी रहे कि जो लोगों की रहनुमाई करती रहे कि नेकी के और भलाई के काम कौन कौन से हैं, और वो उस नेकी की तरफ चलते बढ़ते रहें। नेकी का हुक्म दे, वयअमुरूना बिल मारूफ वयनहौना अनिल मुनकर, और बुराई से रोके, और यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। सुभान अल्लाह, यानी ऐसे ग्रोह के लोग जो ये तीन काम करते हैं, खैर की दावत, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, ये कामयाब होने वाले लोग हैं। वला तकूनू कल्लज़ीना तफर्रकू, और तुम उन लोगों की तरह ना हो जाना जो फिरका फिरका बन गए और उन्होंने वाज़े दलायल आ जाने के बाद इख्तलाफ किया, और यही वो लोग हैं जिनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। जिस दिन कुछ चेहरे रोशन होंगे और कुछ चेहरे स्याह होंगे, तो जिन लोगों के चेहरे स्याह होंगे उनसे कहा जाएगा, क्या तुम अपने ईमान लाने के बाद कुफर में मुब्तला हो गए, तो चखो अजाब का मजा इस वजह से कि तुम कुफर करते थे। وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, اور رہے وہ لوگ جن کے چہرے روشن ہوں گے تو وہ اللہ کی رحمت میں ہوں گے جس میں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ یہ اللہ کی آیات ہیں جنہیں ہم آپ پر حق کے ساتھ پڑھ رہے ہیں, یعنی بالکل ٹھیک ٹھیک ہیں, سچی باتیں ہیں, اور اللہ جہان والوں کے ساتھ کسی ظلم کا ارادہ نہیں رکھتا۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ, اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے, اور اللہ ہی کی طرف سب معاملات لوٹائے جاتے ہیں۔ كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ, تم بہترین امت ہو, امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی بہترین امت قرار دے رہے ہیں۔ اخرجت للناس, لیکن یہ بہترین کب ہوگی؟ جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے۔ پیغمبروں کی آمد کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے, اس کے بعد پیغمبروں والا کام یعنی لوگوں کو نیکی کی طرف بلانا, اللہ کی طرف بلانا, خیر کے کاموں کی طرف بلانا, اب یہ اس امت کی ذمہ داری ہے۔ امت کا ایک تو ہراول دستہ ہے جو ایک گروہ کی شکل میں باقاعدہ ایک منصوبہ بندی اور پلاننگ کے ساتھ دین کی دعوت کا کام کرے, لیکن اس کے بعد ہر امتی اپنی اپنی جگہ, چاہے وہ بزنس میں ہے, چاہے وہ جاب میں ہے, چاہے وہ ٹیچنگ میں, چاہے وہ کہیں کوئی بھی کسی بھی قسم کا کر رہا ہے, چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے یا بچے ہیں یا جوان ہیں, وہ سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دین کے داعی ہیں, اس کے ریپریزنٹیٹو ہیں۔ وہ ہر جگہ ایک مسلمان کی حیثیت سے اچھے اخلاق, اچھے معاملات کا مظاہرہ کریں تاکہ کوئی بھی دیکھے تو سوچے کہ یہ لوگ مختلف ہیں دوسروں سے, یہ سب سے زیادہ خیر کے کاموں میں آگے بڑھنے والے ہیں, یہ انسانوں کے اور انسانیت کے سب سے زیادہ ہمدرد ہیں, یہ دوسروں کو تکلیف نہیں دیتے, یہ دوسروں کو اچھا چاہتے ہیں, یہ دوسروں کے لیے بھلائی کرتے, یہ دھوکہ نہیں دیتے, یہ جھوٹ نہیں بولتے, یہ خیانت نہیں کرتے, یہ فساد اور دنگا نہیں کرتے۔ لیکن افسوس یہ کہ آج خیر امت ان اعلیٰ ترین اخلاقیات اور کردار سے محروم ہو گئی, اور انہوں نے اپنے دین کے ان شعارات کو چھوڑ کر دین کو صرف چند مخصوص ریچولز میں کنورٹ کر لیا کہ بس یہی ہمارا دین ہے, جبکہ دین صرف ذاتی عبادت کا نام نہیں ہے۔ آپ نے روزہ رکھا ہے, آپ کو فائدہ ہوگا, لیکن اس روزے کا فائدہ دوسروں کو کب ہوگا؟ جب روزہ رکھ کے آپ جھوٹ بولنا چھوڑیں گے, جب آپ لڑائی جھگڑا چھوڑیں گے۔ تو اسی چیز کی دعوت یہاں دی جا رہی ہے کہ تم بہترین امت ہو جو انسانوں کے لیے پیدا کی گئی۔ لیکن افسوس یہ کہ آج ہم صرف اپنے اپنے ذاتی مفادات اور ذاتی اغراض اور دنیا کی محبت میں مبتلا ہو کر صرف دنیا کی ترقی کے لیے کوشاں ہیں, اور انسانیت کی بھلائی کے کام بھول گئے ہیں۔ اور انسانیت کی بھلائی کیسے ہوگی؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو, یعنی کسی کی بھی سب سے سچی خیرخواہی یہی ہے کہ اس کو صحیح بات بتائی جائے, چاہے اس کو اچھی نہ بھی لگے, کیونکہ اگر اس سے حق چھپا لیا گیا
और वो लाइल्मी में गलत काम करता रहा, तो आपने तो उसके साथ बड़ा जुल्म कर दिया। अगर आप उसको वक्त पर बताते तो वो उस गलत चीज को छोड़ देता। लेकिन बाज़ुकात हम मुरव्वत के मारे, बाज़ुकात इसलिए कि अगर हमने बताया तो ये मुझसे नाराज हो जाएगा, तो हम दूसरे को सही बात नहीं बताते। वक्ती तौर पर बाज़ुकात दूसरा नाराज भी हो, लेकिन बाद में आपका शुक्रिया भी अदा करेगा कि आपने मुझे बर वक्त एक अच्छी नसीहत की थी। तो यहाँ पर क्या है कि तुम नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो, क्योंकि बुराई के अंदर भी एक खास किस्म की अट्रैक्शन होती है। शैतान बुरे कामों को मुजयन बना देता है, खूबसूरत बना देता है, और इंसान क्या चाहता है कि वो बुराई की तरफ माए, और आसान भी होता है क्योंकि उसमें कोई रुकावटें खास नहीं होती। लेकिन नेकी के काम में नफ्स भी हायल हो रहा है, शैतान भी, लोग भी, तरह तरह की रुकावटें आती हैं, तो उसका करना मुश्किल होता है। तो इसलिए तुम नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो ताकि लोग बुरे अंजाम से बच सके। वह तो उमिनून बिल्ला, और तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो। यहाँ पर आप देखिए अमर बिल मारूफ पहले और ईमान का जिक्र बाद में किया गया, क्योंकि ईमान की तकमील ही इन दो सिफात के साथ होती है। वलो आमना अहलुल किताब लकाना खैरल लहुम, अगर अहले किताब ईमान लाते तो उनके हक में बेहतर होता। मिनहुमुल मुमिनून व अक्सरहुमुल फासिकून, उनमें से कुछ तो मोमिन हैं मगर उनकी अक्सरियत फासिक है। यहाँ पर ये जो दो लफ्ज मारूफ और मुनकर इस्तेमाल हुए हैं, इनको भी समझना जरूरी है। मारूफ कहते हैं हर वो काम जिसका करना मालूम हो सबके सामने और वो अच्छा और बेहतर समझा जाता हो, यानी इंसान की फितरत और अकल भी उसको सही करार देती हो, और ईमान वालों के नजदीक वो काम बुरा ना समझा जाता हो, ये मारूफ होता है। इसीलिए अल्लाह की इताअत को मारूफ का नाम दिया गया। और मुनकर से मुराद बुनियादी तौर पर वो काम, हर वो काम जिसको अल्लाह ताला नापसंद करता है और ईमान वाले भी उसको बुरा ख्याल करते हैं, और इसी तरह इंसान की फितरत और अकल भी उसका इनकार करती है। तो याद रखिए अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर इस्लाम के दीगर अरकान की तरह एक फर्ज रुकन है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस्लाम के 8 हिस्से हैं। इस्लाम एक हिस्सा इस्लाम, फिर नमाज, जकात, रोजा, हज बैतुल्ला, अमर बिल मारूफ, नहीं अनिल मुनकर, जिहाद फी सबीलिल्लाह। फरमाया वो शख्स नाकाम ना मुराद हुआ जिसके लिए इसमें से कोई भी हिस्सा नहीं। तो यहाँ पर आप देखिए अमर बिल मारूफ अलग रुकन है, नहीं अनिल मुनकर अलग रुकन है, और फिर उसके बाद जिहाद फी सबीलिल्लाह का लफ्ज है। आमतौर पर लोगों के अंदर बड़ी गलतफहमी पाई जाती है, वो समझते हैं कि जिहाद का मतलब सिर्फ किताल करना है, जबकि जिहाद के लफ्जी माने अगर आप देखें तो इसका मतलब होता है अटमोस्ट स्ट्रगल करना, बड़े पैमाने पे कोशिश करना, मेहनत करना, किस फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, यानी अल्लाह के दीन की खातिर उसको सीखने सिखाने, लोगों की तरफ, लोगों तक खैर ले जाने, उनसे शर को रोकने और लोगों की खैर फलाह बहबूद के काम करने, यानी जैसे बेवा और यतीम के लिए भाग दौड़ करने वाला भी फी सबीलिल्लाह होता है। तो इन सब चीजों के लिए, इन सब के लिए बहुत जरूरी है कि इंसान दीन के इन अरकान को समझने वाला हो और इन पर अमल करने वाला भी हो। हजरत आयशा से मरवी है, वो कहती हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो मुझे आपके चेहरे से महसूस हुआ कि आपकी तबीयत में कुछ घुटन है, बस आपने वजू किया और किसी से बात किए बगैर वापस चले गए। मैंने हुजरों के करीब होकर सुना आप ये फरमा रहे थे ए लोगो अल्लाह अज्जा वजल्ला फरमाता है, ए लोगो अल्लाह अज्जा वजल्ला फरमाता है कि नेकी का हुक्म दो और बुराई से मना करो इससे पहले कि तुम मुझे पुकारो और मैं तुम्हारी दुआएं कबूल ना करूं, तुम मुझसे सवाल करो और मैं तुम्हें कुछ अता ना करूं, और तुम मुझसे मदद मांगो तो मैं तुम्हारी मदद ना करूं। तो आज आप देखिए कि मुसलमानों ने ये काम छोड़ दिया तो फिर क्या हुए, दुनिया में जगह जगह जो हालात हो रहे हैं वो हम सबको मालूम है। लन यदुर्रुकुम इल्ला अज़ा, वो तुम्हें हरगिज़ नुकसान नहीं दे सकते, यानी तुम्हारे दुश्मन तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते, यानी अगर तुम ये सब काम करते रहोगे सिवाय कुछ अज़ियत देने के, सिवाय कुछ अज़ियत देने के, कुछ बातें बनाने के। और अगर वो तुमसे जंग करें तो तुमसे पुष्ट फेर जाएंगे, फिर वो मदद न किए जाएंगे। वो जहां कहीं भी पाए गए उन पर जिल्लत मुसल्लत कर दी गई, इल्ला ये कि अल्लाह की पनाह में आ जाएं और लोगों की पनाह में आ जाएं, और वो अल्लाह की तरफ से गजब में गिरफ्तार होकर पलटे और उन पर मोहताजी मुसल्लत कर दी गई। ये सब इसलिए हुआ कि बेशक वो अल्लाह की आयात से कुफर करते थे, अल्लाह की आयात को नहीं मानते थे और अंबिया को ना हक कत्ल करते थे।
ये इस वजह से भी हुआ कि वो नाफरमानी करते थे और हद से बढ़ जाते थे। तो जब कोई कौम हद से बढ़ जाती है गुनाहों में तो फिर अल्लाह का अजाब आता है। वो सब एक जैसे नहीं। अहले किताब में से एक जमात ऐसी भी है जो हक पर कायम है। वो रात की घड़ियों में अल्लाह की आयात की तिलावत करते हैं और सजदे भी करते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कि बेहतरीन खूबियों का जिक्र किया गया है कि ईमान लाने के बाद ईमान की सच्चाई का सबूत इंसान कैसे देता है, अपनी पसंदीदा चीज कुर्बान करके, नींद कुर्बान करके रात की घड़ियों में उठते हैं, अल्लाह की किताब पढ़ते हैं और सजदे भी करते हैं। क़यामुल लैल की फजीलत है। और अल्हम्दुलिल्लाह रमजान आ रहा है और सबको मौका मिलेगा, क्योंकि रमजान में क़याम जो है वो आम दिनों के क़याम से भी अफजल हो जाता है। और बेहतरीन क़याम वो है जिसमें ज्यादा कुरान की तिलावत की जाए, यानी सिर्फ 20 रकातें पूरी करना जरूरी नहीं कि जल्दी जल्दी उसको पढ़ लिया जाए, कि नंबर पूरा करना असल मकसूद नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी 20 नहीं पढ़ी, लेकिन असल चीज ये है कि उसमें कुरान को सुना जाए या खुद पढ़ा जाए। और फिर इसी तरह इल्म के सीखने सिखाने के लिए भी रात को जागना फजीलत वाला है। यानी अगर आप कुरान सीख रहे हैं, ये सिखा रहे हैं और उसके लिए तैयारी कर रहे हैं और वो रात की घड़ियों में उसको पढ़ते हैं, अपना सबक याद करते हैं, अपना हिफ्ज का सबक, अपने तर्जुमे का सबक या किसी भी तरह कोई इल्म आप हासिल कर रहे हैं, तो ये भी उसकी भी यहाँ फजीलत बताएगी। तो मजमूई तौर पर, उमूमी तौर पर कुरान को रात में पढ़ने की फजीलत दिन के मुकाबले में ज्यादा है, क्योंकि उस वक्त यकसुई भी होती है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुरान मजीद की ज्यादातर तिलावत रात की घड़ियों में किया करते थे। और यहाँ एक बात ये भी याद रखिये कि बाज़ औक़ात इल्म का सीखना सिखाना जो है नफल नमाज से भी अफजल हो जाता है। يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين। اہل کتاب میں سے جن کے اندر یہ صفات ہے ان کی تعریف بیان کی جا رہی ہے۔ اور اس میں آپ دیکھیے کہ صالح بننے کے لیے یہ کام کرنا ضروری ہے جن کا اوپر ذکر ہے۔ ہم سب چاہتے ہیں کہ ہم نیک بنیں۔ اچھا جب نیکی کی بات آتی ہے تو ہم نماز، روزہ، صدقہ، خیرات، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک، بس بات ختم۔ نہیں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھی ضروری ہے۔ اور یہ نیکی کا جو کام بھی کریں گے تو ہرگز ان کی ناقدری نہ کی جائے گی، یعنی ان بڑے بڑے کاموں کے علاوہ چھوٹی موٹی اور جو بھی نیکی ہوگی وہ بھی اللہ جانتا ہے اور اللہ اس کو قبول کرے گا۔ واللہ علیم بالمتقین، اور اللہ تقوی والوں کو خوب جاننے والا ہے۔ یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے مال اور ان کی اولاد انہیں اللہ سے بچانے میں ہرگز کچھ بھی کام نہ آئیں گے۔ انسان ان نیک کاموں کو کیوں چھوڑتا ہے؟ کیونکہ مال اور اولاد آڑے آتی، ان کے پیچھے بھاگتا ہے، فرمایا وہ کام نہیں آئیں گے۔ اور یہی لوگ آگ کے ساتھی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ اس دنیا میں جو کچھ وہ خرچ کرتے ہیں اس کی مثال اس ہوا کی طرح ہے جس میں سخت سردی ہو، جو ایسی قوم کی کھیتی کو جا پہنچے جنہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا، پھر وہ اس کھیتی کو برباد کر دے اور اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا لیکن وہ خود اپنے نفسوں پہ ظلم کرتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جو لوگ آخرت کو بھول کر، اپنی ذمہ داریوں کو بھول کر، صرف مال کمانے پر اور مال کو اپنی پسند کی جگہوں پہ خرچ کرنے پر اور کبھی کبھار کسی خیراتی کام میں بھی خرچ کرنے پر لگاتے ہیں، تو وہ دیر پا فائدوں کا حامل نہیں۔ دنیا میں تھوڑی سی رونق آئے گی، پھر جلد ہی دنیا کا مال بھی ختم ہوگا اور آخرت میں تو کچھ ہے ہی نہیں۔ تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ گناہ جو ہیں مصائب کا سبب ہیں، گناہ ہلاکت کا سبب ہیں، گناہ اپنی جان پہ ظلم کرنا ہے۔ وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ وَلَاكِنْ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ تو آپ دیکھیے یہاں پر کتنی اہم بات کی گئی کہ جو لوگ صرف اس دنیا کی زندگی میں مال خرچ کرتے رہتے، رنگ رنگ کے کھانے خرید لیے، رنگ رنگ کے لباس خرید لیے، رنگ رنگ کے جوتے، کچھ لوگوں کو کپڑے بنانے کا کریز ہوتا ہے، ایک کے بعد ایک جوڑا، ایک ڈیزائنر دوسرا ڈیزائنر، یہ ٹرائی کرو وہ۔ کچھ لوگوں کو مزے مزے کے کھانے کھانے کا کریز ہوتا ہے، وہ اپنی آمدنی کا ایک بڑا حصہ مختلف ریسٹورینٹس میں مزے مزے کے کھانے کھانے میں ہی لگا دیتے ہیں، اور کسی غریب رشتہ دار اور کسی اور کا کوئی حق انہیں یاد نہیں ہوتا۔ کچھ لوگوں کو صرف نئے نئے جوتے خریدنے کا شوق ہوتا، مہنگے ترین جوتے خرید خرید کر گھر بھر لیتے ہیں۔ اسی طرح کچھ لوگوں کو، اور اسی طرح کے تھوڑے سے بھی پیسے جمع ہوئے، چلو ہالیڈیز پہ چلتے ہیں، سب لٹا کے آ گئے، تو ان کی جو جتنا بھی مال ہے وہ سارے کا سارا صرف دنیا کی لذت میں خرچ ہو رہا ہے، آخرت کے لیے خرچ نہیں کر رہے۔ کہا کہ یہ سب کچھ ادھر ہی برباد ہو جائے گا، آگے کچھ نہیں ملے گا۔
आगे वो मिलेगा जो आगे भेजेंगे। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अपने अलावा दूसरों को अपना राजदार न बनाओ, वो तुम्हें किसी खराबी में मुबतला करने में कमी न करेंगे। वो दिल से चाहते हैं कि तुम किसी मुश्किल में पड़ो, यानी तुम्हारे हासिद। यकीनन बुग्ज उनके मुंहों से जाहिर हो चुका है, और जो उनके सीने छुपाते हैं वो तो और भी ज्यादा बड़ा है। यकीनन हमने तुम्हारे लिए निशानियां खोलकर बयान कर दी हैं, अगर तुम अकल रखते हो। हाँ, तुम वही लोग हो जो उनसे मोहब्बत रखते हो, जबकि वो तुमसे मोहब्बत नहीं रखते, और तुम सारी की सारी किताब पर ईमान रखते हो, यानी तौरात, इंजील, जबूर सब पर ईमान रखते हो, सारे सहीफों पर, 104 किताबों पर ईमान रखते हो, जबकि वो तुम्हारी किताब पर ईमान नहीं रखते। वो जब तुमसे मुलाकात करते हैं तो कहते हैं हम ईमान लाए, मुनाफिकीन की तरफ इशारा है, और जब वो अकेले होते हैं तो तुम पर गुस्से की वजह से अपनी उंगलियां काट खाते हैं। कह दीजिए मर जाओ अपने गुस्से में, यकीनन अल्लाह सीनों के भेद खूब जानने वाला है। अगर तुम्हें कोई भलाई पहुंचे तो वो उन्हें बुरी लगती है, हासिद जो है, और अगर तुम्हें कोई बुराई पहुंचे तो वो उस पर खुश होते हैं। ऐसा कौन करता है जो किसी की तकलीफ पे खुश हो, जो अंदर से इंतहाई घटिया इंसान हो? ये घटियापन की अलामत, ये मुनाफकत की अलामत है कि दूसरे की तकलीफ पे खुश होना और उसकी खुशी पे नाराज होना। जो मोमिन होता है वो दूसरे की खुशी पे खुश होता है और उस दूसरे की तकलीफ पे तकलीफ महसूस करता है। ऐसी सूरत में अगर तुम सब्र करो और तकवा इख्तियार करो तो उनकी चाल तुम्हें कुछ भी नुकसान न देगी। सुभान अल्लाह, कोई आपसे हसद कर रहा हो, कोई आपका बुरा चाहता हो, तो आप जवाब में क्या करें? अल्लाह सुभान व तआला ने तरीका बता दिया, सब्र और तकवा। सब्र क्या है? वैसा रवैया अख्तियार नहीं करना जो दूसरा कर रहा है। तुमने उस बदतरीन अखलाक के निचले दर्जे पे नहीं उतरना। और दूसरा ये कि तकवा, तकवा इंसान को रोक लेता है किसी भी गलत बात से। और याद रखिए, ऐसे लोगों से और ऐसे दोस्तों से पनाह मांगनी चाहिए कि जो इंसान को जाहिर में तो मोहब्बत का इजहार करे और अंदर से वो जड़ें काटने वाले हों। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊजु बिका मिन जारिसु ومن زوج تشيبني قبل المشيب ومن ولد يكون علي ربا ومن مال يكون علي عذابا ومن خليل ماكر عينه تراني وقلبه يرعاني إن رأى حسنة دفنها وإذا رأى سيئة أذاعها। اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں برے پڑوسی سے، ایسے زوج سے، شوہر یا بیوی دونوں میں سے، جو بھی ایک دوسرے کے لیے جو مجھے بڑھاپے سے پہلے بوڑھا کر دے، ایسا ذلیل کرے कि जिंदगी की खुशियां छीन ले, और ऐसी औलाद से जो मेरी आका बन बैठे, अपने हुक्म मुझ पे चलाए, ऐसे माल से जो मेरे लिए बायस अजाब बन जाए, दुनिया में मुसीबत का या आखरत में, सुभान अल्लाह, और ऐसे चालबाज दोस्त से जिसकी आंखें मुझे देख रही हूं और उसका दिल मेरी निगरानी करता हूं, अंदर अंदर वो चेक करता हूं कि क्या क्या आया इसके पास, कहां गया, क्या कर रहा है, इसको क्या मिल रहा है, कोई नुकसान हो रहा है या नहीं इसका, ताकि खुश हो सके। अगर वो कोई नेकी की बात देखे तो उसको दबा दे, कहीं जिक्र ही ना करे, और अगर कोई बुराई की बात देखे तो उसको फैला दे सब में। ये कैसे दोस्ती है? कितनी खूबसूरत दुआ है, हम सबको पढ़नी चाहिए, क्योंकि अमूमन लोगों को, करीब के लोगों से ऐसी शिकायत होती हैं। वो इन तस्बिरु व तत्तकु ला यदुरुकुम कैदुहुम शैआ। कोई कितनी भी चाले चले, अगर तुम्हारा किरदार मजबूत है, तुम्हारे अंदर सब्र और तकवा है, तो कोई तुम्हें नुकसान नहीं दे सकता। कामयाबी की कुंजी बता दी गई। अब जंगे उहद का तज़किरा है। وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ। और वो वक्त भी याद करें जब आप सुबह सवेरे अपने घर वालों से उहद की तरफ निकले थे। सुबह सवेरे काम के लिए निकलना, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था। आज हमने वो छोड़ दिया और कामयाब कौमों ने इख्तियार कर लिया। आप जंग के लिए मोमिनों को मोर्चों पर मुतय्यन कर रहे थे, यानी हर एक की जगह प्लेसमेंट फिक्स कर रहे थे, यानी हर एक को उसकी जगह पर मुतय्यन मुकरर कर रहे थे। और अल्लाह खूब सुनने वाला है, खूब जानने वाला है। ये तो सब काम हो रहे थे तो सुनने वाला क्या, यानी साथ साथ आप अल्लाह को याद कर रहे थे, दुआएं मांग रहे थे,
तो अल्लाह ताला उनको सुन रहा था। जब तुम में से दो ग्रोहों ने हिम्मत हारने का इरादा किया और अल्लाह उन दोनों का मददगार था और अल्लाह ही पर मोमिनों को तवक्कुल करना चाहिए। हुआ यह था कि जब मुसलमान जंग के लिए उहद की तरफ निकले तो रास्ते में अब्दुल्लाह बिन उबई अपने 300 लोगों को लेके अलग हो गया, तो बाकी 700 रह गए और दुश्मन के मुकाबले में ये तादाद थोड़ी थी। मुखलिस मुसलमान भी परेशान हुए और कुछ लोगों ने हिम्मत हार दी, उन्होंने सोचा अब तो बाहर जाने जंग के लिए निकलने का कोई फायदा नहीं, अब तो शिकस्त सामने नजर आ रही है। तो उन्होंने जब दिल छोटा किया तो अल्लाह सुभानहु ताला ने उनका दिल बढ़ा दिया, मजबूत कर दिया, और लेकिन उनके दिल का हाल यहाँ बयान भी कर दिया। तुमने हिम्मत क्यों हारी, हालांकि यकीनी तौर पर अल्लाह बदर में तुम्हारी मदद कर चुका था जबकि तुम उस वक्त कमजोर थे। बस अल्लाह का तकवा अख्तियार करो ताकि तुम शुक्र अदा कर सको। यानी अगर उस वक्त अल्लाह ने कम असबाब के साथ मदद की तो अल्लाह अब भी कम असबाब के साथ मदद कर सकता है। असल मदद अल्लाह की तरफ से आती है, मोमिन सिर्फ असबाब पे भरोसा नहीं करता, मोमिन अल्लाह पे भरोसा कर असबाब इख्तियार करता है। भरोसा और तवक्कुल उसका अल्लाह पर होता है, दुआएं वो अल्लाह से मांग रहा होता है, कोशिश के साथ अल्लाह सुभानहु ताला की तरफ रागिब रहता है। जब आप मोमिनों से कह रहे थे क्या तुम्हें ये खुशखबरी काफी नहीं कि तुम्हारा रब उतारे हुए 3000 फरिश्तों से तुम्हारी मदद करे, क्यों नहीं बल्कि अगर तुम सब्र करोगे और तकवा इख्तियार करोगे और वो दुश्मन तुम्हारे पास अपने जोश से आए तो तुम्हारा रब भी 5000 निशान लगाए हुए फरिश्तों से तुम्हारी मदद करेगा। यानी अल्लाह की मदद उसी एतबार से आती है जिस एतबार से हमारे अंदर जोश जज्बा होता है, और अल्लाह ने इस मदद को तुम्हारे लिए खुशखबरी ही बना दिया और ताकि तुम्हारे दिल इससे मुतमइन हो जाएं। और मदद तो बस अल्लाह ही के पास है जो बहुत जबरदस्त बहुत हिकमत वाला है, और ये मदद इसलिए भी आई ताकि वो काफिरों का एक हिस्सा काट दे या वो उन्हें जलील वस्पा कर दे तो वो नामुराद होकर लौट जाएं। यानी जो अहले मक्का जंग के लिए आए हुए थे वो नाकाम होकर वापस जाएं। आपके लिए इस मामले में से कुछ भी इख्तियार नहीं, खा वो इन पर मेहरबान हो जाए या वो उन्हें अजाब दे, क्योंकि यकीनन वो जालिम है। यानी जंग उहद में जब भगदड़ मची नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की खिलाफवर्जी की वजह से, तो उस पर दुश्मनों ने जो पीछे से अचानक हमला किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी घेरे में लिया और आप पर जो वार हुआ उससे आपका रुबाई दांत टूटा, आपके सर में जख्म लगा, आप अपने सर से खून पूछ रहे थे और फरमा रहे थे वो कौम कैसे फला पाएगी जिसने अपने नबी के सर पर जख्म लगा दिया और उसका दांत तोड़ दिया जबकि वो उन्हें अल्लाह की तरफ बुला रहा था। और ये मुशरिकीन मक्का की तरफ आपका इशारा था जिन्होंने आपको तकलीफ दी थी। तो उस वक्त अल्लाह सुभानहु ताला ने आयत नाज़िल फरमाई कि इस मामले में आपके हाथ में कुछ नहीं, नहीं आप कह रहे कैसे फला पाएगी, ये तो अल्लाह का काम है कि उन्हें ईमान की दौलत दे दे इस गलती और गुनाह के बाद भी या उनको अजाब दे कि वो जालिम है। यानी बंदों को हिदायत देना चाहे वो कितने ही हक से दूर चले गए हो ये अल्लाह का काम है। इंसान किसी भी इंसान को जजमेंटल नहीं होना चाहिए, अच्छा फला वो तो जरूर ऐसा होगा, नहीं, हर इंसान के अंदर खैर है। आपको नहीं पता कौन किस वक्त अल्लाह का महबूब तरीन बंदा बन जाए। और अल्लाह ही के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है, और जिसे वो चाहता है बख्श देता है और जिसे वो चाहता है अजाब देता है, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला है निहायत रहम करने वाला है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो तुम कई गुना बढ़ा चढ़ा कर सूद ना खाओ और अल्लाह से डरो ताकि तुम फलाह पा जाओ। जंगे उहद के तज़किरे में सूद की बात, क्योंकि मुश्किल आई ही माल की मोहब्बत की वजह से थी। जब इब्तिदा में जंग में मुसलमानों को कामयाबी हुई और वो माल गनीमत इकट्ठा करने लगे तो दूर जो लोग दर्रे पे मुतय्यन थे वो भी छोड़ के आ गए कि हमारा हिस्सा ना कहीं चला जाए। तो यहाँ पर इशारतन ये बताया जा रहा है कि माल की मोहब्बत इंसान के लिए नाकामी का बायस बनती है जब वो माल की मोहब्बत में मुब्तला होकर अपने मिशन को भूल जाता है, अपने मकसद को भूल जाता है। और डरो उस आग से जो काफिरों के लिए तैयार की गई है और इताअत करो अल्लाह और रसूल की ताकि तुम पर रहम किया जाए। अल्लाह और रसूल की इताअत अल्लाह की रहमत लाती है। और जल्दी करो अपने रब की बख्शिश की तरफ और उस जन्नत की तरफ जिसकी चौड़ाई आसमानों और जमीन के बराबर। सिर्फ दुनिया के छोटे छोटे घरों के लिए अपनी सारी जिंदगियां खपा देते हो, उस बड़ी जन्नत के घर की तरफ भी तवज्जो करो जो मुत्तकी लोगों के लिए तैयार की गई है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत के एक किनारे से दूसरे किनारे तक 40 साल की मुसाफत है, इतना बड़ा घर।
और जन्नत पर एक दिन ऐसा आएगा कि वो लोगों के रश की वजह से भरी हुई होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नती जन्नत में दाखिल हो जाएंगे और उसमें जन्नती अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला चाहेगा, और इसमें जितनी अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला चाहेगा जायद जगह बच जाएगी। फिर अल्लाह ताला उसके लिए एक और मखलूक पैदा करके जन्नत के बाकी हिस्से को आबाद करेंगे। इतनी बड़ी है जन्नत। इब्ने अब्बास कहते हैं कि जन्नत का खैमा खौलदार मोती का होगा, 3 मील लंबा, 3 मील चौड़ा, सिर्फ एक खैमा, एक टेंट, और उसके 4,000 सोने के किवाड़ होंगे। वहां की खूबसूरती का क्या कहना, लेकिन उसके लिए भी तो मेहनत चाहिए ना। सिर्फ यही तो नहीं कि इन दुनिया के घरों के लिए सारा वक्त हम लगा दें और जन्नत के सिर्फ ख्वाब ही देखते रहें और सिर्फ तमन्ना ही करते रहें। तो कोई चीज सिर्फ तमन्नाओं से नहीं मिलती, उसके लिए कुछ करना भी पड़ता है। कौन है ये करने के काम क्या है? जन्नत किस तरह मिलती है? वो जो खुशी और तकलीफ में खर्च करते हैं। इन्फाक फी सबीलिल्लाह की बात सबसे पहले आई, क्योंकि माल की मोहब्बत शदीद होती है। जो खुशी में भी और तंगी में भी, आप देखिए, एक वो शख्स होता है जिसके पास बहुत होता है, वो अगर बहुत भी खर्च कर दे तो बहुत फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, नॉर्मल बात है, अच्छा है, अजर मिलेगा। एक वो है जिसके पास बहुत थोड़ा है, उसमें से वो थोड़ा सा खर्च कर देता है, उसको परवाह नहीं, उसके पहले ही थोड़ा है, थोड़ा और निकल गया, डजंट मैटर, वो भी नॉर्मल है। एक बीच का है कि जिसको मालदार होने की उम्मीद है लेकिन खर्च करके फकीर होने का भी डर है, इसका खर्च किया हुआ अफजल तरीन खर्च है। तो इसलिए फरमाया, वो जो खुशी और तकलीफ में खर्च करते हैं, यानी दोनों मौकों पर दोनों तरह से, सख्त गुस्से को जब्त करने वाले हैं। यहाँ आम गुस्से की बात नहीं, गैज की बात है, शदीद गुस्से को कंट्रोल कर जाते हैं और लोगों से दरगुजर करने वाले, माफ कर देते हैं। और अल्लाह ऐसे मोहसिनों से मोहब्बत करता है। इनके लिए हैं जन्नतों के बाग, जिन्होंने अपने आप को कंट्रोल किया और खुसूसन अपने गुस्से को कंट्रोल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी अपने गुस्से को नाफिज करने के बावजूद पी गया, यानी जिन पे उसका गुस्सा चलता है, गुस्सा उन पे करने, जैसे बच्चे हुआ ना, तो उन पे गुस्सा करने की बजाय अपने आप को कंट्रोल करके फिर उनसे भले तरीके से बात करता है, तो अल्लाह क़यामत के दिन उसके दिल को उम्मीदों से भर देगा। जो हशर का मैदान होगा, खौफ होगा हर तरफ, तो वो बड़ा ऊपर उम्मीद होगा कि मैंने अल्लाह की खातिर अपना नफ्स कंट्रोल किया था, अपना गुस्सा कंट्रोल किया था। तो इस तरह अल्लाह सुभान व तआला उसको जन्नत में दाखिल करेगा। अबू दरदा कहते हैं कि एक शख्स ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ऐसे अमल की तरफ मेरी रहनुमाई करें जो मुझे जन्नत में दाखिल कर दे। आपने फरमाया, गुस्सा ना करो, तुम्हारे लिए जन्नत है। और एक जगह पर 3 बार यही सवाल किया, 3 बार आपने कहा, ला तगदब, ला तगदब, ला तगदब, गुस्सा छोड़ दो। और आप देखिए, हमारे बहुत से मामलात गुस्से की वजह से ही खराब होते हैं। और क्या खूबियां उनके अंदर? और जब ऐसे लोग कोई फहश काम करते हैं या अपने नफ्सों पर जुल्म करते हैं, यानी गलती हो जाती, गुनाह हो जाता है, कोई मुंह से बात ऐसी निकल जाती है जो दूसरे के लिए तकलीफ दे होती है, तो फौरन अल्लाह को याद करते हैं, फिर अपने गुनाहों के लिए माफी मांगते हैं। और कौन है जो अल्लाह के सिवा गुनाहों को बख्शते, यानी जो डैमेज होता है उसको फौरन दुरुस्त करने की कोशिश करते हैं, और वो अपने किए पर इसरार नहीं करते, अपनी गलतियों को बार बार नहीं दोहराते, फिर उन गलतियों से बचने की भी स्ट्रेटेजी डिवाइस करते हैं। तो इसलिए अल्लाह सुभान व तआला चाहता है कि हिदायत का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर हम ऊपर के दर्जे से जरा नीचे आए तो वापस ऊपर ही जाएं, लुढ़कते ना जाएं फिर, क्योंकि इंसान जब एक गुनाह करता है फिर दूसरा, तो एक गुनाह दूसरे को खींच लाता है और इंसान के अंदर से हया निकल जाती है। वो कहता है, मैं तो हूं ही बुरा, सो वट, मैं और भी चंद बुराइयां कर लूं। और शैतान उसको कहता है, तुमने बख्शे तो जाना नहीं, दुनिया में ऐश कर लो, अपनी मर्जी से जियो। नहीं, अल्लाह सुभान व तआला हमें जन्नत की तरफ बुलाता है। अगर गलती हो गई, कोई कहीं से कुछ डैमेज हो गया, फिक्स कर लो फौरन। उलाइका जज़ाउहुम मग़फिरतुम मिन रब्बिहिम व जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फीहा व निअम अजरुल आमिलीन। ऐसे ही लोगों की जजा उनके रब की तरफ से बख्शिश और जन्नत के बागात हैं। सुभान अल्लाह, के यानी छोटी सी कुर्बानी है लेकिन अजर बहुत बड़ा। जिनके नीचे नहरें बहती हैं वो उनमें हमेशा रहने वाले हैं। और कितना अच्छा अजर है अमल करने वालों का, अमल करने वालों का। यकीनन तुमसे पहले भी कई वाकयात गुजर चुके हैं, तो तुम जमीन में चल फिर के देख लो कि झुटलाने वालों का अंजाम कैसे हुआ। ये कलाम लोगों के लिए एक वाज़ह बयान है, आम लोगों के लिए एक वाज़ह बयान है, और मुत्तकी लोगों के लिए हिदायत और नसीहत है। और तुम कमजोर न बनो।
और गम ना करो, और तुम ही गालिब होगे अगर तुम मोमिन हुए। यानी बाज़ वक़्त इंसान को रिट्रीट करना पड़ता है, शिकस्त होती है, उसको पीछे हटना पड़ता है अपने किसी मौकिफ से, लेकिन ऐसा नहीं कि उससे वो अल्लाह की निगाह में पीछे हो जाता है, या ऐसा नहीं कि वो मौका बस आखिरी मौका होता है कोई नेकी कमाने का। नहीं, फिर दिन बदलते हैं, फिर हालात बदलते हैं, और किसी भी मौकिफ में पीछे हट जाना इंसान की बुलंदी की अलामत होती, उसके बड़े होने की अलामत होती है। वह अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन, क्योंकि अल्लाह दरअसल बंदों का ईमान देखता है। तुम्हें अगर कोई जख्म लगा है तो बदर में उन लोगों को भी इसी तरह का जख्म लग चुका है, और इन दिनों को हम लोगों के दरमियान फेरते रहते हैं, यानी हालात और दिन एक जैसे नहीं होते। और उहद में शिकस्त इसलिए थी ताकि अल्लाह ईमान वालों को जान ले, यानी तुम्हारा इम्तिहान मकसूद था, और तुम में से कुछ को शहीद बना ले, क्योंकि लोगों के अंदर जंगे बदर के बाद बड़ा शौक और वलवला था। लिहाजा जंगे उहद में 70 शहीद हुए, और जंगे बदर में 70 मारे गए थे दुश्मनों के, और 70 कैद भी हुए थे। तो इस एतबार से फिर भी मुसलमानों का पल्ला भारी था, और अल्लाह जालिमों से मोहब्बत नहीं रखता, और ये इसलिए भी ताकि अल्लाह ईमान वालों को खालिस कर दे और काफिरों को मिटा दे। हकीकत यह है कि आजमाइशें इंसान को और प्योर करती हैं, चमकाती हैं, उसका स्टैमिना बिल्ड करती, कैपेसिटी बिल्ड होती है। इंसान बड़े चैलेंजेस के लिए तैयार होता है। जो छोटी मुश्किलात पे सबर ना कर सके, वो बड़ी मुश्किलात पे सबर नहीं कर सकता। आप ऊपर नहीं जा सकते जब तक कि आप छोटी छोटी तकलीफ दे चीजों को बर्दाश्त करने के आदी ना हो, क्योंकि ऊपर जाना एक मुश्किल काम होता है। जो माउंटेन क्लाइंबर्स होते हैं उनसे पूछिए कि जितना ऊपर जाते हैं जब ऑक्सीजन भी खत्म होने लगती है, तो अगर मंजिल तक पहुंचने का एक जज्बा और शौक और मोहब्बत और वलवला भी होता है, लेकिन जान जाने का खतरा भी होता है। और ये वही कर सकता है जो उससे पहले अपने आप को इसके लिए बहुत तैयार कर चुका हो, एक आम इंसान के बस की बात नहीं होती। तो साबिकून और मुकर्रबून के दर्जात जो बुलंद होते हैं, उनकी कुर्बानियां भी बड़ी होती हैं। क्या तुम समझते हो कि यूं ही तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे? क्या तुम समझते हो कि तुम यूं ही जन्नत में दाखिल हो जाओगे? हालांकि अभी तो अल्लाह ने उन लोगों को जाना ही नहीं कि किसने तुम में से जिहाद किया और कौन सब्र करने वाले हैं। तुम्हारी मेहनतों को अभी देखा ही नहीं। और जिहाद जिहाद बिल नफ्स भी होता है, जिहाद बिल माल भी होता है, जिहाद बिल कलम भी होता है, जिहाद बिज़ात हर चीज का, यानी अपनी इज्जत के साथ भी और अपने माल और अपनी जान हर चीज के साथ होता है। और सब्र करने वालों को अल्लाह ने नहीं जाना, देखा नहीं, यानी अल्लाह को तो जान मालूम है लेकिन वो साबित करना चाहता है। और यकीनन जंग में मौत का सामना करने से पहले तो तुम मौत की तमन्ना कर रहे थे, तो बेशक अब तुमने उसे देख लिया और तुम अपनी आंखों से उसे देख रहे थे। और मोहम्मद तो एक रसूल ही हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये आयत उस वक्त उतरी जब जंगे उहद में ये खबर मशहूर होगी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए हैं, शहीद हो गए हैं। तो उनको, लोगों को हुआ कि अब फिर हमारे लिए क्या बाकी बचा, आप नहीं तो फिर ये मिशन तो कामयाब हो नहीं सकता, लिहाजा उन्होंने भी हथियार डाल दिए। तो उस पर कहा गया कि वो तो एक रसूल हैं जिनसे पहले कई रसूल गुजर चुके, क्या भला फिर अगर वो फौत हो जाएं या कत्ल कर दिए जाएं तो तुम अपनी एड़ियों पर वापस पलट जाओगे? और जो अपनी एड़ियों पर वापस पलटेगा तो वो अल्लाह का हरगिज कुछ ना बिगाड़ सकेगा, और शुक्र करने वालों को अल्लाह जल्द अच्छा बदला देगा। यानी तुम एक लीडर की खातिर नहीं लड़ रहे, तुम सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की खातिर, उसके कलमे की खातिर, फी सबीलिल्लाह इस जगह पर आए हो। और कोई नफ्स अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं मर सकता। मौत का वक्त तो लिखा हुआ है, और जो कोई दुनिया में अपने अमल का बदला चाहता है तो हम उसे उसमें दे देते हैं। यानी अगर दुनिया के किसी मकसद के लिए तुम नेकी के काम कर रहे हो तो दुनिया में मिल जाएगा, और जो कोई आखिरत में अपनी कोशिशों का बदला चाहता है तो हम उसे उसमें से दे देंगे, और हम शुक्र करने वालों को जल्द अच्छा बदला देंगे। और कितने ही नबी ऐसे गुजरे जिनके साथ मिलकर बहुत से अल्लाह वालों ने जंग की, तो अल्लाह की राह में उन्हें जो कुछ भी पेश आया उस पर ना तो उन्होंने हिम्मत हारी, ना वो कमजोर पड़े और ना ही वो दबे। और अल्लाह सब्र करने वालों से मोहब्बत रखता है, और उनकी कोई बात सिवाय इसके कुछ न थी कि उन्होंने गिड़गिड़ा कर कहा, ऐ हमारे रब, रब्बना फिर लना दुनूबना व इसराफना फी अमरिना وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين। ऐ हमारे रब, हमारे गुनाहों को और हमारी किसी भी मामले में की गई हमारी ज्यादतियों को बख्श दे, और हमारे कदमों को जमा दे, और काफिर कौम के मुकाबले में हमारी मदद फरमा। तो अल्लाह ने उनको दुनिया में अच्छा बदला अता किया,
और आखिरत का बदला तो क्या ही अच्छा है। और अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत रखता है। मोहसिन कौन होता है? जो दूसरे के मुकाबले में ज्यादा बेहतर रवैया इख्तियार करे। ऐ लोगों, जो ईमान लाए हो, अगर तुम उन लोगों की इताअत करोगे जिन्होंने कुफर किया, तो वो तुम्हें तुम्हारी एड़ियों के बल कुफर की तरफ फेर देंगे, फिर तुम खसारा पाने वाले बनकर पलटोगे। बल्कि अल्लाह ही तुम्हारा मौला है और वो मदद करने वालों में सबसे बेहतर है। जिन्होंने कुफर किया, हम जरूर उन लोगों के दिलों में तुम्हारा रोब डाल देंगे, इस वजह से कि उन्होंने अल्लाह के साथ वो शरीक बनाए जिनकी उसने कोई दलील नाजिल नहीं की, और उनका ठिकाना आग है, और कितना बुरा ठिकाना है उन जालिमों का। तो याद रखिए कि शिर्क जो है जिंदगी में खौफ और बेबरकती का बायस होता है। और यकीनन अल्लाह ने तुमसे अपनी मदद का वादा सच्चा कर दिखाया जब तुम उन्हें उसके हुक्म से कत्ल कर रहे थे, यानी जंगे उहद के मौके पर, यहाँ तक कि जब तुमने बुजदिली दिखाई और रसूल के हुक्म के बारे में बाहम झगड़ा किया, यानी उनकी बात ना मानी, और जो ही उसने तुम्हें वो चीज दिखाई, यानी माले गनीमत जिससे तुम मोहब्बत रखते थे, तो तुमने रसूल की नाफरमानी की, क्योंकि तुम में से कोई वो है जो दुनिया को चाहता है और तुम में से कोई वो है जो आखिरत को चाहता है। फिर उसने तुम्हें इन काफिरों से फेर दिया ताकि वो तुम्हें आजमाए, और यकीनन उसने तुमसे दरगुजर किया। और अल्लाह मोमिनों पर बड़ा फजल करने वाला है। इज तुसईदून वला तलवून अला अहद वर्रसूल यदउकुम फी उखराकुम। जब तुम चढ़े जा रहे थे, यानी मैदान से भाग रहे थे, और किसी एक को भी मुड़कर न देखते थे, और रसूल तुम्हें तुम्हारे पीछे से पुकार रहे थे, तो उसने तुम्हें गम पर गम दिया ताकि तुम इस पर रंज न करो जो तुमसे छिन गया, और न उस मुसीबत पर जो तुम्हें पहुंची। और जो तुम अमल करते हो, अल्लाह उसकी खूब खबर रखने वाला है। तो इससे यह पता चलता है कि अल्लाह बंदों से चाहता है कि वो दुनिया के नुकसानात पर गम ना करें, इसीलिए वो बाज़ोकात गम पे गम डालता है ताकि बंदा गम सहने का ऐसा आदी हो कि फिर परवाह ही ना करे। गम इंसान के लिए तंगी पैदा करता है, लेकिन कभी गम इंसान को बहुत से, और फिर गम इंसान को कभी मुफीद कामों से रोक भी लेता है, यानी गम के मारे वो अच्छे काम नहीं कर सकता। गम की वजह से इंसान के अंदर नफ्सियाती गिरे भी लग जाती है। तो इसलिए बेहतर यही होता है कि इंसान उसको झटक दे और शरह सदर इख्तियार करे, अपने नफ्स को अल्लाह की मदद से दुआ के साथ खुश रहने का आदी बनाए, क्योंकि अगर इंसान का सीना खुला होगा, दिल में वुस्सत होगी, फराखी होगी, तो राहत पाएगा, अल्लाह का हुक्म समझेगा और समझाने के काबिल भी होगा और नेकियों में आगे बढ़ेगा। लेकिन अगर वो गम की वजह से घुटा रहा तो नेकी के बहुत से मौके हाथ से चले जाएंगे। और यहाँ इस चीज की भी तालीम दी गई कि जो चीज छूट जाए उस पर भी गम नहीं करना चाहिए। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ भी याद रखिए, अल्लाहुम्मा इन्नी औदु बिका मिनल हम्मी वल हज़नी। ऐ अल्लाह, बेशक मैं तेरी पनाह मांगता हूँ गम और दुख और परेशानी से। फिर उसने तुम पर गम के बाद ऊँग की शक्ल में अमन नाजिल फरमाया। यानी आमतौर पर ऐसा होता है कि जैसे कोई फौत होता है ना, तो बहुत ज्यादा इंसान रो लेता है, फिर उसके बाद एक अजब सी सकीनत भी तारी होती है। जिसने तुम में से एक ग्रोह को ढांप लिया और एक ग्रोह को उनकी जानों ने फिक्र में डाल दिया, वो अल्लाह के बारे में नाहक जाहिलियत वाला गुमान कर रहे थे। वो कह रहे थे, क्या हमारे लिए इस मामले में से किसी चीज का कोई इख्तियार है? कह दीजिए, बेशक मामला सारे का सारा अल्लाह ही के इख्तियार में है। वो अपने दिलों में जो कुछ छुपा रहे थे, जो वो आपके लिए जाहिर नहीं कर रहे थे, वो अपने दिलों में वो कुछ छुपा रहे थे जो वो आपके लिए जाहिर नहीं कर रहे थे। वो कह रहे थे कि अगर हमारे लिए इस मामले में कुछ भी इख्तियार होता तो हम इस जगह कत्ल न किए जाते। कह दीजिए, अगर तुम अपने घरों में भी होते तो जिन लोगों के हक में कत्ल होना लिख दिया गया था, वो तो अपनी मौत के मकामात की तरफ निकल पड़ते, और ये इसलिए हुआ ताकि जो कुछ तुम्हारे सीनों के अंदर है अल्लाह उसे आजमा ले, और ताकि जो कुछ तुम्हारे दिलों में है उसे खालिस कर दे, यानी खोट कपट सब कुछ निकाल दे, और अल्लाह सीनों के भेद खूब जानने वाला है। यानी नियतों का खोट हो या काम करने के जज्बे में कोई कमी हो, तो ये सारी चीजें आजमाइश के वक्त इंसान को हिला देती हैं, या इंसान आगे बढ़ जाता है या और फिर पीछे चला जाता है, उस स्टेज पर नहीं रहता। यानी तकलीफ और मुसीबत और आजमाइश या इंसान को तरक्की दिलाती है या फिर नीचे गिरा देती है, पीछे फेर देती है। यकीनन वो लोग जो तुम में से उस रोज पीठ फेर गए जब दो जमातें आमने सामने हुई, दरअसल शैतान ने उन्हीं की बाज कोताहियों की वजह से उन्हें फिसला दिया था।
यानी नेकी के काम के लिए निकले थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकले थे, लेकिन एक खौफ ज्यादा खबर सुन के पीछे हटने लगे। और फिर खासतौर पर जो मुनाफिकीन पीछे चले गए थे, तो दरअसल उनके निफाक की वजह से उन्हें तौफीक ना हुई कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग में हिस्सा ले सकें। तो याद रखिए, अगर दिलों में मुनाफकत हो तो इंसान नेकी के कामों से पीछे रह जाता है, फिर अल्लाह ताला तौफीक भी छीन लेता है। और यकीनन अल्लाह ने उनसे दरगुजर किया, बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला है, बहुत बुर्दबार है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन्होंने कुफर किया और अपने भाइयों से कहा जब वो जमीन में सफर के लिए या जंग के लिए निकले और वहां मर गए कि अगर वो हमारे पास होते तो वो ना मरते और ना वो कत्ल किए जाते। बाजू का ऐसा होता है ना, कोई रोड एक्सीडेंट में फौत हो जाता है तो इंसान बाद में बहुत हसरतें इख्तियार करता और कहता है काश वो ना जाता तो ना मरता, पर मैं नहीं, वो तो अपने बिस्तरों में होते तो वहां भी मर जाते। ये इसलिए कि अल्लाह इस बात को उनके दिलों में हसरत बना दे, और अल्लाह ही जिंदगी देता है और वही मौत देता है, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसे खूब देखने वाला है। और अलबत्ता अगर तुम अल्लाह के रास्ते में कत्ल किए जाओ या मर जाओ तो अल्लाह की तरफ से बख्शिश और रहमत उससे कहीं बेहतर है जो दुनिया में वो जमा कर रहे हैं। यानी अगर अल्लाह के रास्ते में मौत आ भी गई तो क्या हुआ, आगे बेहतरीन मंजिलें हैं, दुनिया से बेहतर ठिकाने हैं। और अलबत्ता अगर तुम मर जाओ या कत्ल किए जाओ तो अल्लाह ही की तरफ तुम सब इकट्ठे किए जाओगे। बस ऐ नबी, अल्लाह ही की रहमत के बायस आप इनके लिए नर्म खू हो गए, और अगर आप तुंद खू होते, संग दिल होते, सख्त दिल होते तो ये जरूर आपके आस पास से मुंतशिर हो जाते। बस आप इनसे दरगुजर कीजिए और इनके लिए बख्शिश मांगिए और इनसे अहम मामलात में मशवरा कीजिए, फिर जब आप किसी काम का पुख्ता इरादा कर लें तो अल्लाह पर तवक्कुल करें, बेशक अल्लाह तवक्कुल करने वालों से मोहब्बत रखता है। याद रखिए, एक दाई और एक लीडर के अंदर जो बेसिक क्वालिटीज होनी चाहिए, रहमत, नरमी, तवाजो और कंधे झुका देना, और साथियों के लिए दुआ करना, उनकी फिक्र करना, नरमी कामों को खूबसूरत बना देती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक नरमी जिस चीज में भी होती है उसको जीनत बख्श देती है, और जिस चीज से निकाल दी जाती है उसे बदसूरत कर देती है। नरमी घरानों को फायदा देती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घराने को नरमी अता की गई तो वो उनके लिए फायदे का बायस है, और जिनसे नरमी रोक दी गई तो वो उनके लिए नुकसान का बायस है। यानी जिन घरों में नरमी नहीं होती आपस में एक दूसरे के लिए, वहां नुकसान ही नुकसान है। अब इस इंतजार में न रहे कि दूसरे नरम हो तो हम नरम हो, हम नरमी का आगाज करें। अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करे तो कोई तुम पे गालिब आने वाला नहीं, और अगर वो तुम्हें छोड़ दे तो उसके बाद कौन है जो तुम्हारी मदद करेगा। और अल्लाह ही पर मोमिनों को तवक्कुल करना चाहिए। देखिए, बार बार इन आयात में तवक्कुल का दर्स है कि अल्लाह पे भरोसा करो, अल्लाह तुम्हारे काम संवार देगा। किसी नबी के लिए मुमकिन नहीं कि वो खयानत करे, यानी माल गनीमत में से कुछ अपने लिए निकाल ले, और जो कोई खयानत करेगा वो क़यामत के दिन उस चीज को लेकर आएगा जो उसने खयानत की होगी, फिर हर नफ्स को उसकी कमाई का पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा और वो जुल्म न किए जाएंगे। क्या भला वो जो हमेशा अल्लाह की रजा की पैरवी करे उसकी तरह हो सकता है जो हमेशा अल्लाह की नाराजगी के साथ पलटे, और उसका ठिकाना जहन्नम हो, और कितनी बुरी है वो लौटने की जगह। हुम दरजातुन इंदल्लाह वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून, वो अल्लाह के नजदीक मुख्तलिफ दर्जों में है, और जो अमल वो करते हैं अल्लाह उसको खूब देखने वाला है। لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين। يقينا الله نے مومنوں پر احسان کیا، اللہ کا بہت بڑا انعام ہے، مہربانی ہے، رحمت ہے، جب انہی میں سے ایک رسول ان میں بھیجا، یعنی انہی کی قوم کے اندر سے رسول اٹھایا، وہ ان پر اللہ کی آیات پڑھ کر سناتا ہے، یعنی قرآن کی تلاوت کرتا ہے، اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، یعنی ان کے دلوں کے میل کچیل تک بھی نکالتا ہے، ان کے اخلاق سنوارتا ہے۔ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ میں اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اور یقیناً اس سے پہلے وہ کھلی گمراہی میں مبتلا تھے۔ یاد رکھیے، یہ چاروں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں، تلاوت کتاب اور تعلیم کتاب اور حکمت کے ساتھ ساتھ تزکیہ بھی، کیونکہ جب تک تزکیہ نہ ہو، اصلاح نہ ہو، تو تعلیم کا مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ کیا احد میں جب تمہیں ایک مصیبت پہنچی
हालांकि तुम बदन में इसे दुगनी पहुंचा चुके थे। तो तुम कहने लगे, ये कहां से आई? कह दीजिए, वह तुम्हारे ही नफ्सों की जानिब से है। बेशक अल्लाह हर चीज पर खूब कुदरत रखने वाला है। और जो मुसीबत तुम्हें उस रोज पहुंची जब दो जमातें आमने सामने हुई, तो वो अल्लाह के इज़्ज़त से थी, क्योंकि मुसलमान हैरान हो गए कि अल्लाह के रसूल हमारे साथ हैं और अब अल्लाह की खातिर निकले हैं, और तो ये नुकसान कैसे हो गया? क्योंकि बाज़ वक़्त आप कहते हैं ना, मैं तो दीन के काम के लिए निकली थी, तो नुकसान क्यों हो गया? तो ये भी अल्लाह के इज़्ज़त से ही होता है, और ताकि वो ईमान वालों को जान ले। वो परखना चाहता है कि कौन फिर भी इस्तेकामत इख्तियार करता है और कौन इस रस्ते में छोटे मोटे नुकसान से बददिल होकर पीछे पलट जाता है, और ताकि वो लोगों को भी जान ले जिन्होंने मुनाफकत की, यानी मुनाफकों को अलग करना भी चाहता है। और जब उन्हें कहा गया कि आओ अल्लाह के रास्ते में जंग करो या दिफाही करो, तो कहने लगे, अगर हम जंग करना जानते होते तो जरूर हम तुम्हारी पैरवी करते, तुम्हारे साथ आते। वो उस दिन ईमान की बनिस्बत कुफर के ज्यादा करीब थे, क्योंकि ईमान वालों का साथ नहीं दिया था। वो अपने मुंहों से वो कुछ कह रहे थे जो उनके दिलों में नहीं था, और अल्लाह उसको ज्यादा जानता है जो वो छुपाते थे। ये वो लोग थे जो खुद तो पीछे बैठ रहे और अपने लड़ने वाले भाइयों के बारे में कहने लगे कि अगर वो हमारी बात मानते तो वो कत्ल न किए जाते। कह दीजिए, अगर तुम सच्चे हो तो अपने आप को मौत से बचा कर दिखाओ, और वो लोग जो अल्लाह की राह में मारे जाएं, आप उन्हें हरगिज मुर्दा ख्याल न करें, बल्कि वो जिंदा हैं, अपने रब के पास रिस्क दिए जा रहे हैं। सुभान अल्लाह, यानी ये मौत मौत नहीं जिसको शहादत कहा जाता है, और वहां उनको रिस्क भी मिलता है, यानी आम दीगर फौत शुदा मोमिनों के मुकाबले में। यानी आम मोमिन जब फौत होता है तो चाहे वो आराम की हालत में हो, लेकिन उसको रिस्क नहीं मिलता, वो रिस्क जन्नत में जाके ही मिलेगा। लेकिन जो अल्लाह के रास्ते में मरता है उसको बरजख की जिंदगी में भी रिस्क अता होता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शहीद कत्ल की सिर्फ इतनी तकलीफ महसूस करता है जितनी तुम में से किसी को चींटी के काटने से होती है, बस उसके खून के पहले कतरे के साथ उसकी बख्शिश हो जाती है, जन्नत में उसका ठिकाना दिखा दिया जाता है, अजाब कब्र से महफूज रहता है, क्यामत के दिन बड़ी घबराहट से महफूज रहेगा, ईमान के लिबास से मुजयन किया जाता है। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु दुआ किया करते थे, اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم। ऐ अल्लाह, मुझे अपने रास्ते में शहादत अता कर और मेरी मौत अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में मुकद्दर कर दे, यानी मदीना में मौत देना। अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से जो कुछ अता किया उस पर वो खुश हैं, और जो उनके पीछे ईमान वाले अभी तक शहीद होकर उनसे नहीं मिले उनके बारे में भी वो खुशियां मना रहे हैं। किस बात की? कि वो भी हमारे नक्शे कदम पर हैं, कि उन पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। जब आप किसी मंजिल तक पहुंच जाते हैं तो जो दूसरे लोग उस मंजिल के सिपाही होते हैं, यानी उस मंजिल के राहरो होते हैं, उनसे भी आप खुश होते हैं कि वो जिस लाइफ को या जिस चीज को आप इंजॉय कर रहे हैं वो भी वहां तक पहुंचेंगे। तो मोमिन जो होता है वो दूसरे मोमिन की खुशी पर खुश होता है, ये भी ईमान की अलामत होती है। वो अल्लाह की नेमत और फजल पर खुश होते हैं। ये दुनिया से शुरू करना पड़ता है, जब जाके मरने के बाद भी इंसान उन फजल जब हकीकी शक्ल में मिल जाता है तो उस पर खुश होता है। और यकीनन अल्लाह मोमिनों का अजर जाया नहीं करता। वो मोमिन जिन्होंने उहद में जख्म लगने के बावजूद अल्लाह और रसूल के हुक्म पर लब्बैक कहा, उनमें से जिन्होंने एहसान और तकवा की रविश इख्तियार की उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। यानी अगरचे शिकस्त हुई फिर भी बददिल नहीं हुए, फिर भी एहसान की रविश इख्तियार की। वो जिनसे मुनाफिक लोगों ने कहा कि दुश्मन के लोग तुम्हारे खिलाफ जमा हो गए तो डरो उनसे, तो डरने के बजाय इस बात ने उन्हें ईमान में और बढ़ा दिया, और वो कहने लगे, हस्बुनल्लाहु व नियमल वकील, हमें अल्लाह ही काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है। हुआ ये था कि जंगे उहद के बाद ये खबर मशहूर हुई कि दुश्मन फिर वापस आके पलट कर हमला करने लगा है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को हुक्म दिया कि वो निकले फिर मुकाबले के लिए। जख्मों से चूर लोग, थके हारे, यानी सिर्फ जिस्मानी जख्म नहीं थे, दिल में बड़े बड़े जख्म लग चुके थे, क्योंकि मदीना के हर घर से कोई ना कोई शहीद हो चुका था। लेकिन इसके बावजूद वो फिर उठ खड़े हुए। सोचिए, अगर आप एक दिन थके हो किसी काम में, दूसरे दिन फिर बुला लिया जाए तो हमारा हाल क्या होता? किन को हम पे रहम नहीं आता। लेकिन ये भी एक बड़ी सख्त आजमाइश थी कि उस वक्त उन्हें खौफ भी दिलाया गया, वो गम के मारे भी थे, गम भी था, खौफ भी था,
جسمانی زخم بھی تھے لیکن پھر بھی وہ کہنے لگے حسبن اللہ ونعم الوکیل، یعنی جب چیزیں بہت مشکل ہو جایا کریں نا تو اللہ سے مدد مانگا کر، حسبن اللہ ونعم الوکیل، کیونکہ اس میں بھی توکل کا سبق ہے. یہ وہ کلمہ ہے کہ جو ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت کہا تھا، یہ وہ کلمہ ہے جسے ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت کہا جب ان کو آگ میں ڈالا گیا تھا تو آگ ان پر ٹھنڈی ہو گئی تھی. سبحان اللہ. اسی طرح مشکل کام آسان ہو جائیں گے جب آپ حسبن اللہ پڑھ لیں گے. تو وہ اللہ کی نعمت اور فضل کے ساتھ لوٹے، کئی بھلائیاں انہیں وہاں جا کر انہوں نے تجارت کی اور نفع کما کر آئے اور انہیں کوئی تکلیف بھی نہ پہنچی، یعنی جس چیز سے وہ ڈر رہے تھے دشمن بھی بھاگ گیا، اور انہوں نے اللہ کی رضا کی پیروی کی، یعنی اللہ کے فیصلے پر راضی ہو گئے. اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے. یہ توکل کے چار انعام تھے کہ نعمت ملی، فضل ملا، تکلیف دور ہوئی اور اللہ کی رضا حاصل ہوئی. یہ تو شیطان ہی ہے جو تمہیں اپنے دوستوں سے ڈراتا ہے، تو تم ان سے نہ ڈرو اور مجھ ہی سے ڈرو اگر ہو تم ایمان لانے والے. اور جو لوگ کفر میں بھاگ دوڑ کر رہے ہیں وہ آپ کو غمگین نہ کریں، بے شک وہ اللہ کو ہرگز کچھ بھی نقصان نہیں دے سکتے. اللہ چاہتا ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ رکھے اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. یہاں مومنوں کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے کہ ان کے دشمن ان کو کچھ بھی نقصان نہیں دے سکتے. اصل ضرورت ہے اپنا ایمان سلامت رکھنے کی. یقیناً وہ لوگ جنہوں نے ایمان کے بدلے کفر خرید لیا وہ ہرگز اللہ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. یقیناً کفر کرنے والوں کو جو ڈھیل ہم دے رہے ہیں وہ اسے اپنے حق میں ہرگز اچھا خیال نہ کریں، یعنی اللہ کی نافرمانی کے باوجود اگر کوئی مصیبت نہیں آ رہی تو یہ مت سمجھو کہ اللہ راضی ہے تم سے. بے شک یہ ڈھیل تو ہم انہیں اس لیے دے رہے ہیں تاکہ وہ گناہوں میں اور زیادہ بڑھ جائیں اور ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے. یہ بھی بڑی ڈرنے کی بات ہے کہ انسان اللہ کی نافرمانی کرے اور دنیا میں اس پر کوئی بھی آزمائش اور امتحان نہ ہو اور انسان سمجھے کہ میں جو کر رہا ہوں ٹھیک ہی کر رہا ہوں. کیونکہ جب مشکل آتی ہے تو انسان اپنی غلطیوں کا سوچتا ہے. اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ مومنوں کو اسی حال پہ چھوڑ دے جس پر تم اس وقت ہو، یہاں تک کہ ناپاک کو پاک سے الگ کر دے، اور نہ ہی اللہ ایسا ہے کہ تمہیں غیب پر مطلع کرے، لیکن اس کے لیے وہ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے. بس اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لے آؤ، اگر تم ایمان لاؤ گے اور تقوی اختیار کرو گے تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے. وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ. تو اجر عظیم کس کو ملتا ہے؟ ایمان کے ساتھ تقوی اختیار کرو. تقوی انسان کے دل پر بھی ایک چیک ہوتا ہے تو برا نہیں سوچنا، نیگیٹو تھنکنگ نہیں، زبان پر بھی ایک لاک لگاتا ہے، کوئی بری بات زبان سے نہیں نکالنی، ایکشن میں بھی انسان کو روک کے رکھتا ہے کہ کہیں زیادتی نہیں کرنی. اور وہ لوگ جو اللہ کی عطا کردہ فضل میں بخل کرتے ہیں وہ ہرگز نہ سمجھے کہ یہ ان کے حق میں بہتر ہے، بلکہ یہ ان کے حق میں بہت برا ہے. قیامت کے دن وہ ضرور اسی چیز کے ساتھ طوق پہنائے جائیں گے جس میں انہوں نے بخل کیا. اور آسمانوں اور زمین کی میراث اللہ ہی کے لیے ہے، اور جو تم عمل کرتے ہو اللہ اس سے خوب باخبر ہے. یقیناً اللہ نے ان لوگوں کی بات سن لی جنہوں نے کہا کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں، ہمارے پاس بہت مال ہے، اللہ خود نہیں دیتا ہم سے دلواتا ہے. نعوذ باللہ. ہم ضرور لکھ لیں گے جو انہوں نے کہا، اور انبیاء کا ناحق قتل کرنا بھی، اور ہم کہیں گے چکھو مزہ جلانے والے عذاب کا. ابھی دنیا میں یہ سب باتیں بڑی آسانی سے کر رہے ہو، جب ہماری طرف پلٹو گے پھر دیکھنا کیا ہوتا ہے. یہ عذاب اس وجہ سے ہے جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجا، تمہاری اپنی کمائی ہے. بے شک اللہ بندوں پہ قطعاً ظلم کرنے والا نہیں. وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ نے ہم سے عہد لے رکھا ہے کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہ لائیں یہاں تک کہ وہ ہمارے پاس ایسی قربانی لے آئے جسے آگ کھا لے، کہہ دیجئے تمہارے پاس مجھ سے پہلے کئی رسول واضح نشانیاں لا چکے اور وہ نشانی بھی لائے جو تم کہہ رہے ہو، پھر اگر تم اپنی بات میں سچے ہو تو تم نے انہیں قتل کیوں کر ڈالا؟ اب بھی اگر وہ آپ کو جھٹلائیں تو یقیناً آپ سے پہلے کئی رسول جھٹلائے گئے جو واضح دلائل اور صحیفے اور روشن کتاب لائے تھے. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس موت کا ذائقہ چکھنے والا ہے، ایک نہ ایک دن موت ہر ایک پہ آنے والی ہے. اور بے شک تم قیامت کے دن اپنے اعمال کے اجر پورے پورے دیے جاؤ گے، لہذا یہ وقت ہے زندگی کا کچھ کرنے کا. تو جو کوئی آگ سے دور کیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو یقیناً وہ کامیاب ہوا. تو اصل کامیابی کیا ہے؟ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ، آگ سے بچنا اور جنت میں داخل ہو جانا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اور دنیا کی زندگی تو محض دھوکے کا سامان،
जिसके पीछे तुम भाग रहे हो ये काम आने वाली नहीं। खुशबख्त वो है जिसकी मौत उसकी रब की रजा में आए, और धोखे में वो है जो दुनिया के सामान पर और दुनिया की दौलत पर इनसार करके बैठा हो, जो दुनिया के जरिए धोखे में डाला गया हो। याद रखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में एक कौड़ा रखने की जगह दुनिया और जो कुछ उसमें है सबसे बेहतर है। तुम अपने मालों और जानों में जरूर बजरूर आजमाए जाओगे, और तुम अपने से पहले अहले किताब और शिर्क करने वालों से यकीनन बहुत सी अजियत की बातें सुनोगे। यानी जब तुम दीन पर चलोगे तो तुम्हें बहुत सी मुखालफत का सामना करना पड़ेगा। इस मौके पर करना क्या है? तुम भी बस जबानी शुरू कर दो, तुम भी जवाबी कुछ इल्जाम लगाने शुरू कर। नहीं, अगर तुम सब्र करो, वो इन तस्बिरू व तत्तकू, और तकवा इख्तियार करो, तो यकीनन ये बहुत हिम्मत के कामों में से है। तो बड़े दिल वाले ही बड़ी हिम्मतें किया करते हैं और फिर बड़े दर्जात पाते हैं। तो याद रखिए, अल्लाह सुभान व तआला ने यहाँ आगाह कर दिया कि अपने आप को तकलीफ के लिए तैयार रखो। दीन पर चलना आसान नहीं, रुकावटें मुश्किलें आएंगी और हर एक पर आजमाइश आती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे सख्त आजमाइश अंबिया पर, फिर सालिहीन पर, फिर दर्जा बदर्जा आम लोगों पर, और इंसान पर आजमाइश उसके दीन के एतबार से ही आती है। दीन में पुख्तगी हो तो आजमाइश में इजाफा कर दिया जाता है, कमजोरी हो तो आजमाइश कम कर दी जाती है। तो अल्लाह की तरफ से आने वाली आजमाइश पर नाराज नहीं होना चाहिए। जो राजी रहता है उस हाल में भी अल्लाह उससे राजी हो जाता है, और जो नाराज होता है अल्लाह ताला उससे नाराज हो जाता है। और जब अल्लाह ने अहले किताब से पुख्ता अहद लिया कि तुम जरूर उसे सब लोगों के लिए बयान करोगे और तुम इसे छुपाओगे नहीं, तो उन्होंने इस अहद को पसे पुश डाल दिया और उसे थोड़ी कीमत में बेच डाला, तो कितना बुरा है जो वो बदले में ले रहे हैं। आप हरगिज इन लोगों को कामयाब ख्याल ना करें जो अपने किए हुए कामों पर खुश होते हैं, और वो चाहते हैं कि उन कामों पर भी उनकी तारीफ की जाए जो उन्होंने किए ही नहीं। ये भी मुनाफिकीन की अलामत है कि काम ना करना और क्रेडिट खुद लेने की कोशिश करना, यानी किसी की मेहनत पर तारीफ चाहना। तो आप हरगिज उन्हें अजाब से निजात पाने वाला ख्याल ना करें, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। यानी अल्लाह को सब पता है कि कौन किस वक्त किस इखलास के साथ क्या मेहनत कर रहा है, और आसमानों और जमीन की बादशाहत अल्लाह ही के लिए है, और अल्लाह हर चीज पर पूरी कुदरत रखने वाला है। और फिर यहां से शुरू होती है सूरत आले इमरान की आखिरी आयात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज रात मुझ पर चंद आयात नाजिल हुई हैं। उस आदमी के लिए हलाकत है जिसने इनको पढ़ा लेकिन इनमें गौर व फिक्र नहीं किया। ये वो आयात हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद के वक्त वुजू करने से पहले इन आयात को पढ़ा करते थे। क्या है ये आयात? इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्ध वाख्तिलाफ़ अल-लैल वन-नहार वन-नहार लआयातिल लिउलिल अलबाब। बेशक आसमानों और जमीन की तखलीक में और दिन और रात की आमदो रफ्त में। अकल वालों के लिए बहुत सी निशानियां ताकि वो उसमें गौर व फिक्र करें और निशानियों को पाए और उनके जरिए अल्लाह तक पहुंचे। कौन है अकलमंद? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم, जो खड़े और बैठे और अपने पहलुओं पर लेटे अल्लाह को याद करते हैं, और वो आसमानों और जमीन की तखलीक में गौर व फिक्र करते हैं। यानी वो सिर्फ जिक्र नहीं करते, वो फिक्र भी करते हैं, वो ये सब देखते हैं, कहते हैं, ऐ हमारे रब, तूने ये सब कुछ बेमकसद नहीं पैदा किया। इतना बड़ा आसमान, ये जमीन, इसमें रंग रंग के चीजें जो पैदा की और जमीन पैदा करती चली जा रही है, और ये तरह तरह के इंसान और इनके अकलें और इनके काम, ये सब कुछ ऐसे बेमकसद नहीं हो सकता। तू पाक है कि कोई बेमकसद काम करे, बस हमें आग के अजाब से बचा ले। तो यहां जिक्र को गौर और फिक्र पर मुकदम रखा गया है। उम्मे दरदा से पूछा गया, अबू दरदा अक्सर क्या करते थे? वो कहती हैं, वो अक्सर सोचों में गर्क रहते थे, यानी गौर और फिक्र ज्यादा करते। लेकिन याद रखिए, गौर और फिक्र करने के लिए खामोशी भी जरूरी होती। हर वक्त बातें करने वाला गौर व फिक्र नहीं कर सकता। जो किसी की बात तवज्जो से सुने ही ना, वो क्या गौर व फिक्र करेगा? उनसे पूछा गया, आपका क्या ख्याल है, क्या गौर व फिक्र करना आमाल में से एक अमल है? ये कोई नेकी का काम है? उन्होंने कहा, हाँ, ये एक यकीन है, यानी ये ऐसा अमल है जिसके जरिए यकीन हासिल होता है। और इल्म के साथ जब यकीन हासिल हो जाता है, चाहे अल्लाह ताला की जात के बारे में यकीन हो या किसी और चीज के बारे में, तो जब यकीन हासिल हो जाता है तो इंसान के अमल में इजाफा होता है। इब्न औन कहते हैं, गौर व फिक्र करने से गफलत खत्म हो जाती है, दिल में खशियत पैदा होती है,
جیسا کہ پانی کاشتکاری کے لیے نباتات اگاتا ہے، اسی طرح جتنا غم دلوں کو چمکاتے ہیں اتنا کوئی اور چیز دلوں کو نہیں چمکاتی، اور جتنا غور و فکر سے دل روشن ہوتے ہیں اتنا کسی اور چیز سے روشن نہیں ہوتے۔ یعنی غم کی وجہ سے انسان کی بہت سی صلاحیتیں جاگ بھی اٹھتی ہیں، الا یہ کہ وہ اس پہ مسلط ہی ہو جائے اور سب کچھ اس کا ختم کر دے۔ وہ دعائیں کرتے ہیں، اے ہمارے رب، بے شک جسے تو آگ میں داخل کرے تو حقیقتاً تو نے اسے رسوا کر دیا، اصل بے عزتی جہنم میں جانا ہے اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں۔ یہ دیکھیے، یہاں ساری دعائیں ربنا سے شروع ہوں گی۔ اب اے ہمارے رب، ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کی طرف پکار رہا تھا کہ تم اپنے رب پر ایمان لے آؤ، تو ہم ایمان لے آئے۔ اے ہمارے رب، ہمارے لیے ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہم سے ہماری برائیوں کو دور کر دے اور ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ فوت کر۔ اے ہمارے رب، اور ہمیں وہ عطا کر دے جس کا تو نے اپنے رسولوں سے ہم سے وعدہ کیا تھا، اور تو ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کرنا، یعنی جہنم سے بچانا، بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ فاستجاب لهم ربهم، تو ان کے رب نے ان کی دعا قبول کر لی۔ تو یہ دعائیں مانگنی چاہیے، یہ قبولیت والی دعائیں ہیں کہ میں تم میں سے کسی عمل کرنے والے کے عمل کو ضائع نہیں کروں گا، خواہ مرد ہو یا عورت۔ نو ڈسکریمنیشن، کوئی جینڈر ڈسکریمنیشن نہیں۔ جو بھی اچھا کام کرے گا اس کو بدلہ ملے گا۔ تم میں سے بعض ہی سے ہیں تو وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اور جو اپنے گھروں سے نکالے گئے اور میرے راستے میں ستائے گئے، انہوں نے جنگ کی اور وہ مارے گئے، البتہ میں ضرور ان سے ان کی برائیاں دور کر دوں گا، اور میں ضرور انہیں ایسے باغات میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی۔ یہ بدلہ ہے اللہ کی طرف سے، اور اللہ ہی ہے جس کے پاس اچھا بدلہ ہے۔ تو جو لوگ ایمان لا کر تکلیفیں اٹھائیں، اللہ سبحانہ وتعالی ان تکلیفوں کے بدلے ان کے گناہ معاف کر دے گا۔ لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، کفار کا شہروں میں چلنا پھرنا، یعنی آزادی سے گھومنا پھرنا کوئی رکاوٹ نہیں، آپ کو ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے کہ یہ کامیابی کی علامت ہے، یہ تو تھوڑا سا فائدہ ہے، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور وہ کتنا برا ٹھکانہ ہے۔ لیکن وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب کا تقوی اختیار کیا، ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، وہ ان میں ہمیشہ رہنے والے ہیں، یہ اللہ کی طرف سے مہمانی ہے، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ نیک لوگوں کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ یعنی دنیا کی سب چیزوں، یعنی آپ سوچ رہے ہوں گے کہ باقی لوگ تو دنیا کے فائدے اٹھائیں اور مومن سے سارے وعدے آخرت کے بس ہوتے ہیں، ہمیں کیوں نہیں دنیا کے وعدے ہم سے کیے جا رہے؟ ہمارے لیے بھی ہیں دنیا کے وعدے، لیکن زیادہ وعدے آخرت کے کیوں؟ اس کے پیچھے حکمت کیا؟ حکمت یہ ہے کہ دنیا تو ختم ہو جانے والی ہے، اس میں جو کچھ بھی مل جائے وہ عارضی یا معمولی یا مچھر کے پر برابر بھی نہیں، اور جو وہاں کا وہ ہمیشہ کا۔ تو عقل مند وہ ہے جو حقیر چیز کے مقابلے میں بڑی چیز کو پریفر کرے، خواہ وہ بعد میں آئے۔ مثلا آپ کی پسند کا ڈرنک دوسرے راؤنڈ میں آنے والا ہے، تو آپ پہلے راؤنڈ میں آنے والے ڈرنک کو کیا کرتے ہیں؟ چھوڑ دیتے ہیں کہ میں زیادہ اچھا والا لوں گا۔ تو ہم اگر دنیا میں کچھ نہیں بھی ملتا تو کوئی بات نہیں، اللہ کا وعدہ جھوٹا نہیں، اللہ کے سارے وعدے سچے ہیں۔ اللہ پر ایمان، اعتماد اور یقین یہی تو ہے کہ اس کے وعدوں کو سچا مانتے ہوئے جو کرنے کے کام ہے وہ کرتے چلے جائیں، اسی کا تو اجر ہے کہ اعتماد ہے، بھروسہ ہے ہمیں اللہ پر کہ وہ سچ کہہ رہا ہے، وہ ضرور اپنے وعدے پورے کرے گا۔ اور بے شک اہل کتاب میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور اس پر جو آپ کی طرف نازل کیا گیا اور اس پر بھی جو ان کی طرف نازل کیا گیا اللہ کے لیے جھکنے والے ہیں، اللہ کی آیات کو تھوڑی قیمت کے عوض نہیں بیچتے، یعنی دین کو دنیا کی خاطر نہیں بیچتے۔ ایسے ہی لوگوں کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، صبر کرو اور مقابلے میں مضبوط رہو اور تیار رہو اور اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ یہاں پر آپ دیکھیے سورت میں جو چیز بار بار ریپیٹ ہوئی کامیابی کی علامت، کو کیا ہے؟ صبر اور تقوی۔ صبر ناپسندیدہ تکلیف دہ چیز کے پیش آنے پر، اور تقوی تکلیف دہ حالات میں بھی اللہ کی اطاعت پر جمے رہنے پر۔ تو صبر اور تقوی دونوں لازم و ملزوم ہوتے ہیں، دونوں سے بندوں کی اصلاح بھی ہوتی ہے۔ تو کچھ لوگ ہوتے ہیں جو صبر کرتے ہیں تقوی نہیں اختیار کرتے، کچھ ہوتے ہیں جو تقوی اختیار کرتے ہیں صبر نہیں اختیار کرتے، کچھ ہوتے ہیں جو دونوں اختیار کرتے ہیں اور کچھ ہوتے ہیں جو دونوں ہی نہیں کرتے۔
तो अल्लाह सुभान व तआला हमें उन लोगों में शामिल करे जो सब्र भी करें और तकवा भी। सूरतुन निसा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا। सूरत अन्निसा औरतों से मुतल्लिक सूरत है। कुरान मजीद में कोई सूरत अर्रिजाल नहीं, मर्दों के नाम की कोई सूरत नहीं। जहां तक मोमिनून वगैरह का ताल्लुक है तो उसमें मर्द औरतें सभी शामिल हैं। ऐ लोगो, डरो अपने रब से जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया यानी आदम अलैहिस्सलाम से, और उसी से उसका जोड़ा बनाया यानी हव्वा को उन्हीं से पैदा किया, और उन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें दुनिया में फैला दिए। आबादी बढ़ती चली जा रही है प्लैनेट, और ये सब आदम की औलाद हैं। और अल्लाह से डरो जिसके वास्ते से तुम एक दूसरे से सवाल करते हो, अपने हुकूक मांगते हो, और रिश्तों को काटने से भी डरो, बेशक अल्लाह तुम पर निगरान है। तो याद रखिए, अपने ऊपर रब का तकवा लाजम कर लेना चाहिए। तकवा हर काम की बुनियाद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सईद खुदरी से कहा था, मैं तुझे अल्लाह से तकवा की वसीयत करता हूँ, क्योंकि वो हर चीज की जड़ है, हर नेकी की जड़ है। तकवा होगा तो औरतों के हुकूक भी मिलेंगे, तकवा होगा तो यतीमों के हुकूक भी मिलेंगे, कमजोरों के हुकूक भी मिलेंगे, तमाम इंसानों के साथ खैरख्वाही की जाएगी। वह आतुलियतामा अम्वालहुम, और यतीमों के माल उनके हवाले कर दो यानी जब वो बालिग हो जाएं, और तुम अपने नापाक माल को उनके उम्दा माल से तब्दील ना करो यानी अपना घटिया माल उनके अच्छे माल से मत बदल लो, यानी उनको वरासत में जो कुछ मिला है अगर तुम उसके जिम्मेदार हो, सुपरवाइज कर यानी उसकी हिफाजत कर रहे हो, तो ये नहीं कि उनकी खराब चीजें, अपनी खराब चीजें उनके माल में रख दो और उनकी अच्छी चीजें अपने माल में बदले में रख लो, और ना उनके माल को अपने माल के साथ मिला के खा जाओ कि पता ही ना चले किसी को। यकीनन ये बहुत बड़ा गुनाह है, और ये इससे कौन बचेगा कि यतीम का माल ना खाए और उसकी हिफाजत करे, जब तक बड़ा हो जाए फिर उसके हवाले करे, वही जिसके अंदर तकवा है, जो अल्लाह से डरता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने या किसी दूसरे के यतीम बच्चे की परवरिश करने वाला मैं और जन्नत में वो इस तरह होंगे, बशर्ते कि वो अल्लाह से डरता हो। तो इमाम मालिक ने शहादत वाली और दरमियानी उंगली से इशारा करके बताया कि साथ साथ होंगे। तो अब वो औरतें जो यतीम बच्चे पालती हैं वो भी इस हुक्म में शामिल हैं। और अगर तुम्हें खौफ हो कि तुम यतीम लड़कियों से इंसाफ न कर सकोगे, तो दूसरी औरतों में से जो तुम्हें पसंद आए दो दो और तीन तीन और चार चार से निकाह कर लो। फिर अगर तुम्हें डर हो कि तुम उनके दरमियान अदल न कर सकोगे, तो एक ही से निकाह काफी है, यानी एक रुख्सत दी गई बवक्ते जरूरत लेकिन अदल की शर्त के साथ, और वाजे बता दिया गया कि अगर अदल नहीं कर सकते तो फिर एक ही, या तुम्हारे दाएं हाथ जिन औरतों के मालिक हुए, ये ज्यादा करीब है कि तुम एक तरफ मायल ना हो जाओ। और औरतों को निकाह करते वक्त और औरतों से निकाह करते वक्त उनके मेहर खुश दिली से अदा किया करो, और फिर अगर वो अपनी तरफ से कोई चीज तुम्हारे लिए मेहर में से छोड़ दें, एज ए गिफ्ट तुम्हें वापस कर दें, तो उसे खुश मजा और खुशगवार समझ कर खाओ पियो, यानी बीवी का गिफ्ट जो है उसे खुशी से कबूल करो, हकीर ना समझो। और तुम नादान यतीम बच्चों को अपने माल मत दो, और तुम नादान यानी यतीम बच्चों को अपने माल मत दो, जब बच्चे छोटे होने अपनी मनी मैनेजमेंट ना आती हो तो उनके हवाले मत करो, जिन्हें अल्लाह ने तुम्हारे लिए कयामे जिंदगी का जरिया बनाया है, यानी माल जो है वो जिंदगी को कायम रखने का जरिया है, जरूरियात पूरी करने का, और उन्हें तुम उसमें से खिलाओ और पहनाओ और उनसे अच्छी बात कहते रहो, जब वो मुतालबा करें, जब वो गुस्से का इजहार करें, दे दे हमारे माल, हमारा बाप जो कुछ छोड़ के दे दिया, हम बस खुद ही उसको देख लेंगे, तो उनको प्यार से समझाते रहो, उनकी जरूरियात उसमें से पूरी करते रहो, लेकिन उस वक्त उनके हवाले करो जब वो समझदार हो चुके हों। एक हदीस के मुताबिक, ना समझ को माल देने वाले की दुआ कबूल नहीं होती, और यतीमों को आजमाते रहो यहाँ तक कि जब वो निकाह की उम्र को पहुंच जाएं, यानी मैच्योर हो जाएं, फिर अगर तुम उनमें समझ बूझ पाओ तो उनके माल उनके हवाले कर दो, और तुम उनके माल इसराफ और जल्दी करते हुए मत खाओ इस डर से कि वो बड़े हो जाएंगे और फिर उनको देना पड़ेगा। और जो कोई तुम में से मालदार हो तो उसे यतीमों के माल से बचना चाहिए, यानी उनके माल में से बतौर उजरत ना ले, और जो माली तौर पर मोहताज हो उसे चाहिए कि वो मारूफ तरीके से खाए, यानी अपना मेहनत का हक वसूल कर ले, लेकिन मोहतात तरीके से।
फिर जब तुम उनके माल उनके सुपुर्द करो तो उन पर गवाह ठहरा लो और हिसाब लेने के लिए अल्लाह काफी है। मर्दों के लिए उस विरसे में से एक हिस्सा है जो वालदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, और औरतों के लिए भी एक हिस्सा है उस विरसे में से जो वालदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, चाहे वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौरे जाहिलियत हो या आज का इस्लामी माशरा हो। औरतों के हुकूक मारे जाते हैं और खासतौर पर उनको विरासत में से नहीं दिया जाता, कि इनकी शादी पे इतना खर्च हो गया था, इनकी तालीम पे इतना खर्च कर दिया था, अब बाकी सब कुछ बेटों का है। नहीं, औरतें यानी लड़कियां भी उसमें शरीक हैं जो वालदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं। विरसा कम हो या ज्यादा, उसमें एक तयशुदा हिस्सा है, और विरसे की तकसीम के वक्त जब गैर वारिस रिश्तेदार और यतीम और मिस्कीन आ मौजूद हो तो उन्हें उसमें से कुछ ना कुछ दे दो, और अगर ना दे सको तो उनसे मुनासिब तरीके से बात करो। यानी जब विरासत तकसीम हो रही हो और खानदान के लोग मौजूद हैं जो उसमें से हिस्सेदार नहीं, और वो देख रहे हैं, उनकी नजर है कुछ चीजों पर, तो कुछ ना कुछ उनको एज ए कर्टसी दे दो, और अगर नहीं दे सकते तो अच्छे से बात ही कर लो, क्योंकि अलकलिमतु तय्यिबतु सदका, अच्छी बात भी सदका है। यानी सिर्फ माल का ही सदका नहीं होता, अच्छी बात का भी सदका होता है। और विरासत तकसीम करने वालों को इस बात से डरना चाहिए कि अगर वो अपने पीछे ना तमा औलाद छोड़ जाते तो मौत के वक्त उन्हें उनके बारे में कितना अंदेशा होता। लिहाजा उन्हें चाहिए कि इस मामले में अल्लाह से डरे और जचीतुली बात करें, क्योंकि अब यतीमों की परवरिश का मामला आ रहा है तो उनके कई नाजायज मुतालबात भी होंगे, तो उनसे उनके साथ मामला अल्लाह से डरते हुए करते रहो। बेशक वो लोग जो यतीमों के माल जुल्म करते हुए खा जाते हैं, बेशक वो लोग जो यतीमों के माल जुल्म करते हुए खा जाते हैं, यकीनन वो अपने पेटों में आग ही भर रहे हैं और जरूर वो भड़कती हुई आग में जलेंगे। बाज़ वक़्त ऐसा होता है ना कि कहीं पर बाप फौत होता है, बच्चे पीछे छोड़ता है, एक भाई उनमें से ज्यादा स्ट्रांग होता है और दूसरे कमजोर होते हैं, तो वो सबका हिस्सा दबा के बैठ जाता है और देने पर राजी नहीं होता, तो और फिर जो फौत होता है हत्ता के उसके यतीम बच्चों के लिए भी कुछ नहीं छोड़ता। तो उस तरफ तवज्जो दिलाई गई कि जो लोग यतीमों का माल खाएं वो अपने पेट में आग भर रहे हैं। बाज़ुकत मर्द हजरात ऐसे काम करते हैं तो एज अ सिस्टर, एज अ वाइफ, एज अ यानी कि मदर, औरतों को भी उनको समझाना चाहिए उनकी मोहब्बत में, उनकी खैरखाई करते हुए, क्योंकि बाज़ुकत मैंने देखा माएं साथ मिल जाती हैं, माएं बेटों के साथ मिल जाती हैं और बेटियों का हक उनको नहीं दिया जाता। तो ये बेटे कल क़यामत के दिन काम आने वाले नहीं, जी मोस्टली माएं ही करती। अल्लाह तुम्हें तुम्हारी औलाद के बारे में ताकीद करता है, बेटे के लिए दो बेटियों के बराबर हिस्सा है। वो क्यों, औरत को आधा क्यों मिल रहा है? इसलिए कि औरत को, औरत पर नान नफके की जिम्मेदारी नहीं है। औरत को अपनी शादी के वक्त फिर मजीद महर भी मिलेगा और उसका शौहर उसके माली उमूर का ख्याल भी रखेगा, जबकि मर्द को जो मिलेगा वो अपनी शादी के वक्त महर भी देगा और अपनी अपने ऊपर, अपने बच्चों पर, अपने घर वालों पर, हत्ता कि अगर और रिश्तेदार भी हैं तो उनके ऊपर भी अपना माल खर्च करेगा, तो उसको निस्बतन ज्यादा दिया गया। यहाँ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं। अगर शौहर फकीर हो, औरत मिलियनेर हो, तो भी औरत के ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं कि वो घर में खर्च करे, शौहर ही की जिम्मेदारी है। हाँ, ये तो फिर अलग बात होती है ना कि वहां मोहब्बत की वजह से औरत कहती है कि मैं अपने घर, अपने शौहर को और अपने बच्चों को कैसे गुर्बत में देख सकती हूँ और मैं अपने इस माल को क्या करूंगी, ये इन्हीं के लिए तो है। तो वो खुशी से जो भी खर्च करती है फिर वो उसके लिए सदका शुमार होता है, उसके लिए बायस अजर होता है। तो जो औरतें काम करती हैं और घर में कंट्रीब्यूट करती हैं तो वो उनका एहसान है और उस एहसान को मानना चाहिए, और वो जो लाती हैं और जो भी कुछ खर्च करती हैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए और उनके साथ अच्छा सलूक करना चाहिए, ना कि उनसे छीना झपटी करके, उनको जलील करके उनको दुख दिया जाए। फिर अगर मैयत की वारिस दो से ज्यादा बेटियां हों तो उनको तरके का दो तिहाई हिस्सा दिया जाएगा, और अगर एक ही बेटी वारिस हो तो उसके लिए तरके में से आधा है। अगर मैयत की कोई औलाद हो तो उसके वालदैन में से हर एक को तरके में से छठा हिस्सा मिलेगा, और अगर वो साहिब औलाद ना हो और उसके वारिस वालदैन ही हो, बच्चे कोई नहीं सिर्फ माँ बाप ही हैं, तो माँ के लिए तरके का तीसरा हिस्सा होगा, और अगर उस मैयत के बहन भाई भी हो तो उसकी माँ के लिए छठा हिस्सा होगा। ये सब तकसीम वसीयत पूरी करने या कर्ज की अदायगी के बाद होगी। तुम नहीं जानते कि तुम्हारे वालदैन और तुम्हारी औलाद में से कौन फायदा पहुंचाने में तुमसे करीब तर है,
ये अल्लाह की तरफ से तयशुदा हिस्से हैं। बेशक अल्लाह बहुत इल्म वाला और कमाल हिकमत वाला है, इसलिए इस तकसीम पर राजी हो जाओ, इस पर एतराज न करो। अल्लाह सुबहानु ताला जिस तरह सारे हालात को जानता है तुम नहीं जानते, इसलिए सिर्फ जाहिरी और वक्ती तौर पर अगर आधा आधा देकर तुम समझते हो, खुश हो जाते हो कि हमने ज्यादा इंसाफ किया, नहीं, अल्लाह सुबहानु ताला ज्यादा इंसाफ करने वाला, क्योंकि इस्लाम का ये निजाम जो विरासत की तकसीम का है ये पूरे ऑन द होल सारे सिस्टम में लिया जाएगा, ना कि एक जूस के तौर पर, जिसमें औरत के हुकूक और बच्चों के हुकूक के दीगर अहकामात भी मौजूद हैं, क्योंकि अल्लाह सुबहानु ताला बंदों पर उनके वालदैन से भी ज्यादा मेहरबान है। वो आम मुहावरा है ना, एक 70 माओं से भी बढ़ के प्यार करते हैं। तो फिर ये उसकी मोहब्बत है कि उसने इस मामले में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं कहा कि आप तकसीम कर दें, तराजू अपने हाथ में रखी कि उसने सबके हिस्से खुद बांट दिए। और अगर वलकुम निस्फु मा तरका अज़वाजुकुम, और अगर तुम्हारी बीवियां साहिबे औलाद ना हो तो उनके तरके में तुम्हारे लिए आधा हिस्सा है, फिर अगर उनकी औलाद हो तो तुम्हारे लिए तरके में से वसीयत पूरी करने या कर्ज की अदायगी के बाद चौथा हिस्सा होगा, और अगर तुम साहिबे औलाद न हो तो तुम्हारी बीवियों के लिए तरके में से चौथा हिस्सा है, फिर अगर तुम्हारी औलाद हो तो उनके लिए तरके में से आठवां हिस्सा है। ये सब तकसीम वसीयत पूरी करने या कर्ज की अदायगी के बाद होगी। और अगर कोई मर्द या औरत बे औलाद हो कलाला और उसके माँ बाप भी हयात ना हो मगर उसका एक भाई और एक बहन हो तो भाई और बहन हर एक को छठा हिस्सा मिलेगा, अगर वो इससे ज्यादा हो तो सब के सब तरके के एक तिहाई में शरीक होंगे। ये सब तकसीम वसीयत पूरी करने या कर्ज की अदायगी के बाद होगी, बशर्ते कि किसी का नुकसान न किया गया हो। ये अल्लाह की तरफ से एक ताकीदी हुक्म है और अल्लाह खूब जानने वाला है, बहुत बुर्दबार है। तो याद रखिए, वरसे की तकसीम उस वक्त होगी जब वसीयत पूरी कर दी जाए और कर्ज अदा कर दिया जाए मैयत की तरफ से। तो वसीयत में तकलीफ पहुंचाना कबीरा गुनाहों में से है, और वसीयत भी 1/3 माल में से होनी चाहिए। किसी वारिस के लिए वसीयत नहीं हो सकती, 1/3 से ज्यादा में वसीयत नहीं हो सकती। वारिस अगरचे गनी हो लेकिन फिर भी एक तिहाई से ज्यादा वसीयत दुरुस्त नहीं। तिलका हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह की हुदूद है, और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा वो उसे ऐसे बागात में दाखिल करेगा जिनके नीचे से नहरें बह रही हैं, वो उनमें हमेशा रहने वाले हैं, और ये बहुत बड़ी कामयाबी है। ये है असल कामयाबी, जिसमें कि हमेशा की कामयाबी। आरजी कामयाबी से इंसान खुश होता है लेकिन आरजी आरजी ही होती है। और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेगा और उसकी हुदूद से तजावुज करेगा, यानी जो काम उन्होंने नहीं किया वो उनसे आगे बढ़ के खुद ईजाद कर ले दीन में, वो उसे आग में दाखिल करेगा जिसमें वो हमेशा रहने वाला है, और उसके लिए जलील करने वाला अजाब है। और तुम्हारी औरतों में से जो बेहयाई का इर्तिकाब करें यानी जिना का, तो उनके इस जुर्म पर अपने मर्दों में से चार गवाह तलब करो, यानी ऐसे नहीं कि कोई भी इल्जाम लगा दे तो पकड़ लो, फिर अगर वो गवाही दे दें तो सजा के तौर पर उन औरतों को घरों में रोक रखो, क्योंकि खराबी बाहर जाने से हुई तो फिर बाहर न जाने दो यहाँ तक कि मौत उन्हें आ ले या अल्लाह उनके लिए कोई और रास्ता बना दे। यहाँ पर जिना के लिए लफ्ज फाहिशा इस्तेमाल हुआ क्योंकि इसकी बुराई खुली बुराई है। और तुम में से जो दो मर्द इस बुराई का इर्तिकाब करें तुम दोनों को ईजा दो, फिर अगर वो दोनों तौबा कर लें और इस्लाह कर लें तो उनसे एराज बरतो, बेशक अल्लाह बहुत तौबा कबूल करने वाला निहायत रहम करने वाला है। क्योंकि मर्दों को तो घर में रखने का फायदा नहीं, क्योंकि उनका तो दारा कार ही बाहर है। इन्नमत तौबतु अलल्लाहि लिल्लदीना यअमलूना सूअ बिजहाला, बेशक अल्लाह के जिम्मे उन लोगों की तौबा कबूल करना है जो जहालत से बुराई का इर्तिकाब करते हैं फिर जल्द ही तौबा कर लेते हैं। तो यही वो लोग हैं जिन पर अल्लाह मेहरबान होता है, और अल्लाह बहुत इल्म वाला बहुत हिकमत वाला है। तो जहालत क्या होती है कि इंसान अंजाम से गाफिल होके बेखबर होके गलत काम करे, अल्लाह की नाराजगी का काम करे, उसे ये पता ही ना हो कि इस गलत काम पर अजाब भी लाजिम होता है। फिर ये कि इंसान इस बात से गाफिल हो जाए कि अल्लाह देख रहा है, उसकी निगरानी कर रहा है, या इस बात से गाफिल हो जाए या भूल जाए कि इस गलत काम के नतीजे में उसका ईमान कम हो जाएगा या बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। जैसे जिना करता है जब इंसान, तो उसका ईमान उसके अंदर से निकल जाता है।
और उन लोगों के लिए तौबा कबूल नहीं होती जो बुरे अमल करते रहते हैं, यहाँ तक कि जब उनमें से किसी एक को मौत आती है, वो उस वक्त कहता है बेशक मैं अब तौबा करता हूँ, और ना ही तौबा उन लोगों के लिए है जो कुफर की हालत में मर जाते हैं। यही लोग हैं जिनके लिए हमने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। तो याद रखिए, जो तौबा नहीं करता वो माफ नहीं किया जाता। और मौत के वक्त जब नजाकत कैफियत तारी हो जाए, मौत के फरिश्ते नजर आने लगे, सांस गले में अटक जाए, उस वक्त भी तौबा कबूल नहीं होती। हाँ, उससे पहले पहले बीमारी में कोई तौबा करे तो तौबा हो जाएगी, फिर सूरज के मगरब से तुलू होने के बाद तौबा कबूल नहीं होगी। फिर फरमाया अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम्हारे लिए हलाल नहीं कि तुम जबरदस्ती बेवा औरतों के वारिस बन बैठो। दौरे जाहिलियत में यह था कि जब शौहर फौत होता तो औरत को उसी घर में रहना होता हमेशा के लिए, उसको छोड़ते नहीं थे। कभी उसके बेटे उससे शादी कर लेते, कभी और अपनी मर्जी से, लेकिन उसको जाने नहीं देते थे। तो इससे मना किया गया। और ना ही ये हलाल है कि नापसंद होने के बावजूद उन्हें इसलिए रोक रखो कि तुमने उन्हें जो मेहर दिया है उसका कुछ हिस्सा वापस ले लो, कि वो तलाक खुला ले और तुम्हें मेहर ना देना पड़े, सिवाय इसके कि वो खुली बेहयाई का इर्तिकाब करें और उनके साथ भले तरीके से गुजर बसर करो। फिर अगर तुम उन्हें नापसंद करो तो हो सकता है कि एक चीज तुम्हें नापसंद हो और अल्लाह इसी में बहुत सी भलाई डाल दे। तो यहाँ पर औरतों को अच्छे तरीके से रखने का हुक्म दिया गया है, वह आशिरुहुन्न बिल मारूफ, और अगर तुम्हें पसंद नहीं भी, यानी बीवी की कोई आदत पसंद नहीं भी, तो हो सकता है कि एक चीज तुम नापसंद करो और अल्लाह सुभान व तआला उसी में से खैर निकाल दो। जिंदगी में, यानी ये खास कॉन्टेक्स्ट में ये आयत नाजिल हुई है, लेकिन जिंदगी में बहुत सी चीजें होती हैं, कभी कोई बात पसंद नहीं आती, कभी कोई फैसला पसंद नहीं आता, कभी कोई सफर पसंद नहीं आता, कभी कभी कोई शादी के बाद हस्बैंड या वाइफ में से दोनों एक दूसरे के लिए बोझल हो जाते हैं, कभी ससुराल वाले पसंद नहीं आते, कभी कोई खरीदी हुई चीज, कोई प्रॉपर्टी पसंद नहीं आती। कितनी चीजें हैं जो इंसान को नापसंद हो सकती। तो ऐसा नहीं कि इंसान उस नापसंद को अपने ऊपर मुसल्लत कर ले, उसमें उसको ठीक करने की कोशिश करें, उसमें तब्दीली की कोशिश करें, लेकिन कुछ चीजें तब्दील होकर नहीं देती। आपने घर खरीद लिया, अब उसमें से कुछ बुनियादी नक्स हैं, अब आप ऊपर ऊपर से ठीक करते रहते हैं, लेकिन हर दूसरे दिन उसी मुश्किल में पड़े रहते हैं, इल्ला ये कि आप बहुत बड़ा खर्चा करें और रिकंस्ट्रक्ट करें उसको। तो इसी तरह कई चीजें ऐसी होती हैं कि जिसमें इंसान को उसकी इसलाह के लिए बहुत बड़ी एफर्ट चाहिए होती है, लेकिन वो नहीं कर पाता, तो फिर उस पर सब्र कर जाए और उसी की उसकी खैर देखे। क्योंकि बाज लोग आपकी जिंदगी में बड़े डिफिकल्ट होते हैं, तो ये डिफिकल्ट लोग भी दरअसल आपको अपनी औकात याद दिलाते हैं, वो भी आपको ये बताते हैं कि आप कौन हैं और कितने पानी में हैं। या फिर यह है कि इंसान अपनी गलतियों को याद करने लगता है, मतलब बच्चों में से कोई बहुत सताता है तो इंसान अपने बचपन की ज्यादतियां याद करना शुरू कर देता है, फिर अपनी तौबा करता है, फिर वालदैन से माफी मांगता है, फिर उनसे हुस्ने सुलूक करता है, वो फौत हो चुके हैं उनके लिए सदका खैरात करता है कि यार अब हमने अपने माँ बाप के साथ बड़े अनजाने में, जहालत में, नासमझी में ज्यादतियां की, अब हमारी औलाद हमें नाकों चने चबा रही है, या अल्लाह इनको हिदायत दे दे, हमारे उन गुनाहों को माफ कर दे जिनकी सजा एक तरह से हमारे सामने है, ताकि दुनिया में ही सफाई हो जाए। तो बहरहाल यहाँ जिस खास कॉन्टेक्स्ट में आयत है, वो शोहरों को हुक्म है कि वो बीवियों को अच्छे तरीके से रखें, उनका हक के मेहर दें, उनका नान नफका दें, उनके सामने बगैर किसी गलती के खामखा मुंह बसोर के ना रखें, बातों में अपनाइयत इख्तियार करें, सख्ती ना करें, तुंदखू ना हो, और अपनी बीवी के अलावा किसी और औरत की तरफ रुझान ना करें, यानी अपनी बीवी को चीट ना करें, क्योंकि औरत के लिए सबसे ज्यादा तकलीफ दे ये बात हो जाती है, उसको अपना जेवर, कपड़ा, खाना, घर, औलाद, हर चीज भूल जाती है जब उसका शौहर उसको छोड़कर किसी और की तरफ मुतवज्जे हो जाता है, कोई और ज्यादा उसकी जिंदगी में इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो इसलिए अच्छे सलूक में ये भी है कि वो अपनी बीवी के साथ फेथफुल रहे, खुद खाए तो उसे भी खिलाए, खुद पहने तो उसे भी पहनाए, चेहरे पे न मारे, गाली न दे, कभी अलग करने की जरूरत हो तो अपने घर से अलावा कहीं घर से ना निकाले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान के लिहाज से कामिल मोमिन वो है जो अखलाक में सबसे अच्छा है, और तुम में से बेहतर वो शख्स है
جو اپنی بیویوں کے لیے اخلاقی لحاظ سے بہتر ہے. اور اگر تم ایک بیوی کو بدل کر اس کی جگہ دوسری بیوی لانے کا ارادہ کر لو, بعض اوقات نہیں بنتی تو تبدیلی کی ضرورت پیش آ جاتی. تو ہمارا دین فلیکسیبل ہے کہ جینوئن ریزنز میں روک کے ہی مت رکھو اور زیادتیاں مت کرتے رکھو, پھر اس کو فارغ کرو تو پھر دوسری دفعہ گھر بسا لو. اور تم نے ان میں سے ایک کو ڈھیروں مال دے رکھا ہے, یعنی جس کو رخصت کر رہے ہیں اس کو لاکھوں دیے ہوئے ہیں, تو اس میں سے کچھ بھی واپس نہ لو. ہیروں کی انگوٹھیاں واپس نہیں لینی, اب وہ اسی کے ساتھ جائیں گی. کیا تم بہتان لگا کر اور کھلے گناہ سے دیا ہوا مال واپس لاؤ گے, یعنی اس پہ الزام لگا کے اس سے مال لو گے؟ اور تم اس مہر کو یا مال کو یا تحفے تحائف کو کیسے واپس لے سکتے ہو, حالانکہ تم میں سے بعض سے صحبت کر چکا, یعنی جسمانی تعلق قائم ہوا, انٹیمیسی ہوئی, محبت پیار ہوا, اور وہ عورتیں تم سے پختہ عہد لے چکی. اور تم ان عورتوں سے نکاح نہ کرو جن سے تمہارے باپ نکاح کر چکے ہوں. باپ کی بیوی سے نکاح حرام ہے سوائے اس کے جو پہلے گزر چکا دور جاہلیت میں. یہ ایک بے حیائی کا کام اور قابل نفرت عمل ہے اور بہت ہی برا راستہ ہے. اس دور کے معاشرے کی جو خرابیاں تھیں ان کی اصلاح کی جا رہی ہے اور مزید بھی محرمات کا ذکر کیا جا رہا ہے. حرمت علیکم امہاتکم, اور کون سی عورتیں ہیں جن سے نکاح حرام ہے؟ تم پر حرام کر دی گئیں تمہاری مائیں, تمہاری بیٹیاں, تمہاری بہنیں, تمہاری پھپھیاں, تمہاری خالائیں, تمہارے بھائیوں کی بیٹیاں, تمہارے بہنوں کی بیٹیاں, تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہو, تمہاری رضائی بہنیں, تمہاری بیویوں کی مائیں, تمہاری وہ بیٹیاں جو تمہارے زیر پرورش ہیں, تمہاری ان بیویوں میں سے جن سے تم دخول کر چکے ہو. پھر اگر تم نے ان سے دخول نہیں کیا تو تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم ان بیٹیوں سے نکاح کر لو. اور تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں جو تمہارے اپنے پشتوں میں سے, یعنی سگے بیٹے کی بیوی یعنی بہو, اور یہ بھی تم پر حرام ہے کہ تم دو بہنوں کو ایک نکاح میں جمع کرو سوائے اس کے جو پہلے ہو چکا سو ہو چکا, بے شک اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.